السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ قَالُوا إِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ أَلَا إِنَّهُمْ هُمُ الْمُفْسِدُونَ وَلَٰكِنْ لَا يَشْعُرُونَ سورة البقرہ کی تفسیر کا سلسلہ ہمارا چل رہا تھا اور میں نے یہ بتایا تھا شروع میں ہی کہ اللہ رب العالمین نے تین طرح کے مختلف طبقوں کا ذکر کیا ہے. پہلا طبقہ ایمان والوں کا طبقہ ہے اور اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ کیسے وہ اللہ تعالیٰ کی ہدایت سے فائدہ اٹھاتے ہیں اور اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے نجات رکھی ہے. دوسرا طبقہ ان کافروں کا طبقہ ہے جنہوں نے پہلے سے یہ طے کر لیا ہے کہ ان کو اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے راستے پہ نہیں چلنا ہے, اللہ تعالیٰ ان کے دلوں پر مہر لگا دیتا ہے. اور تیسرے قسم کے طبقے کی بات ہو رہی ہے, وہ طبقہ جو منافقین کا طبقہ ہے. منافقین کے حوالے سے مختلف طرح کی باتیں ہوئیں, ان کے اندر کیا کیا صفات پائی جاتی ہیں, کون کون سی ان کے اندر خامیاں پائی جاتی ہیں, اس پر سورہ بقرہ میں تفصیل سے گفتگو کی گئی ہے. اور ہم الحمدللہ انہیں آیتوں سے گزر رہے ہیں جن میں منافقین کی صفات کا بیان ہوا ہے. اللہ رب العالمین منافقین کی مختلف صفتیں بیان فرما رہے ہیں. اللہ تعالیٰ نے پہلی صفت منافقین کی یہ بیان فرمائی کہ وہ اہل ایمان کو ایمان کا دعویٰ کر کے دھوکہ دیتے ہیں, دھوکے باز ہوتے ہیں. دوسری صفت یہ بیان فرمائی کہ ان کے دلوں میں مرض ہوتا ہے. تیسری صفت اللہ رب العالمین یہاں پر بیان فرما رہے ہیں, وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ قَالُوا إِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ أَلَا إِنَّهُمْ هُمُ الْمُفْسِدُونَ وَلَٰكِنْ لَا يَشْعُرُونَ. اس سے پہلے کہ ہم آیت کی تفسیر میں آگے بڑھیں, ہم ایک سادہ سا ترجمہ پہلے آیت کا دیکھ لیتے ہیں. اللہ فرما رہے ہیں وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ, اور جب ان سے کہا جاتا ہے, قِيلَ کہا جاتا ہے یہ مجھول کا دے گا ہے, وَإِذَا اور جب کہا جاتا ہے, لَهُمْ ان سے, لَا تُفْسِدُوا فساد مت مچاؤ, فساد مت پھیلاؤ, فساد مت کرو, فی الارض زمین پر, وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ جب ان سے کہا جاتا ہے زمین پر فساد مت پھیلاؤ, قالو تو یہ کہتے ہیں, کون لوگ, کن لوگوں کے بارے میں بات ہو رہی ہے, منافقین کے بارے میں بات ہو رہی ہے, تو یہ کہتے ہیں اِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ کہ ہم تو اصلاح کرنے والے ہیں. جب ان سے کہا جاتا ہے زمین پر فساد مت پھیلاؤ تو وہ کہتے ہیں ہم تو اصلاح کرنے والے ہیں. الا جان لو, خبردار سن لو, انہم هم المفسدون یہی لوگ تو ہیں اصل میں فساد برپا کرنے والے, یہ ہیں ہی فساد برپا کرنے والے. ولکن لا یشعرون لیکن ان کو اس کا شعور نہیں, ان کو اس کی کا احساس نہیں ہے, ان کو اس کی پہچان نہیں ہے. تو یہ آیت ہے جس سے ہم آج کی تفسیر کا آغاز کر رہے ہیں. فرمایا وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ جب ان سے کہا جاتا ہے زمین پر فساد مت پھیلاؤ, ان سے کہا جاتا ہے, اللہ تعالیٰ نے یہ تو بتایا کہ ان سے کیا کہا جاتا ہے پر یہ نہیں بتایا کہ ان سے کہنے والا کون ہے. کہا جاتا ہے فساد مت پھیلاؤ, لا تفسدوا فی الارض, ان سے کہا جاتا ہے زمین پر فساد مت پھیلاؤ, پر یہ کون کہتا ہے منافقین سے کہ زمین پر فساد مت پھیلاؤ؟ تو قیلہ کہہ کر کے جو قائل ہے, کہنے والا, اس کو مبہم رکھا گیا, اس کا ذکر نہیں کیا گیا. اور اس طرح سے قرآن مجید میں آپ کو بہت ساری آیتیں ملیں گی جہاں پر آپ دیکھیں گے کہ ابہام موجود ہے. ابہام کا مطلب ہوتا ہے چھپا دینا, کسی چیز کو چھپا دیا گیا. کبھی کبھی ہوتا ہے فائل کو چھپا دیا جاتا ہے, کبھی ہوتا ہے مفعول کا ذکر نہیں کیا جاتا ہے. تو یہ بہت آپ کو قرآن مجید میں ملے گا کہ کبھی فائل کا ذکر نہیں ہو رہا ہے, کبھی مفعول کا ذکر نہیں ہو رہا ہے, کبھی جو ہے وہ مبتدا کا ذکر نہیں ہو رہا, کبھی خبر کا ذکر نہیں ہو رہا. اس طرح کی چیزیں آپ کو قرآن مجید میں بہت ملیں گی. مثلاً اس کی مثال آپ دیکھیے سورہ واقعہ کے اندر ہے, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اذا وقعت الواقعہ ليس لوقعتها كاذبہ خافضۃ الرافعہ. اللہ نے قیامت کے بارے میں فرمایا خافضۃ الرافعہ کی قیامت پست کر دینے والی ہے اور بلند کرنے والی ہے. کس کو پست کرنے والی ہے, کس کو بلند کرنے والی ہے, اس کا ذکر نہیں کیا گیا, بس یہ کہا گیا پست کر دینے والی, بلند کر دینے والی ہے. تو فائل ذکر کر دیا گیا, مفعول کو چھپا دیا گیا. تو یہ قرآن مجید میں آپ بہت دیکھیں گے, اس کو ابہام کہتے ہیں, یعنی چھپا دینا, محذوف کر دینا. تو یہ تو کہا گیا قیلا, ان سے کہا جاتا ہے کہ فساد مت پھیلاؤ زمین پر, پر یہ کہتا کون ہے منافقین سے کہ فساد مت پھیلاؤ, اس کا ذکر اللہ تعالیٰ نے اس آیت کے اندر نہیں کیا ہے. ابہام سے کیا ہوتا ہے, معنی کے اندر وسعت پیدا ہو جاتی ہے. کوئی چیز اگر ذکر کر دی گئی تو وہ محدود ہو جاتی ہے کہ آپ کو وہی ماننا ہے.
लेकिन जब जिक्र नहीं किया गया कि कौन कहने वाला है तो मफहूम के अंदर गुसत पैदा हो गई। अब बहुत सारे लोगों को इसमें आप शामिल कर सकते हैं। तो कौन उनसे कहता है कि जमीन पर फसाद मत फैलाओ? पहला तो अल्लाह ताला कह दें कि जमीन पर फसाद, मैंने कायल कौन है इसका, ये कहने वाला लास्ट उफसदु फिल अर्ज कौन है? तो अल्लाह ताला भी बार बार कुरान मजीद में मना करता है फसाद फैलाने से, और फसाद को एक बड़ा जुर्म अल्लाह रब्बुल आलमीन ने करार दिया है। दूसरा, अल्लाह के रसूल मना करते हैं कि फसाद मत फैलाओ जमीन पर। और तीसरा, मुतलक अहले ईमान मुनाफिकीन से कहते हैं फसाद मत फैलाओ जमीन पर। तो ये मुनाफिकीन से कौन कहता है कि फसाद मत फैलाओ? अल्लाह भी कहता है फसाद मत फैलाओ, रसूल भी कहते हैं फसाद मत फैलाओ, और जो अहले ईमान है वो भी मुनाफिकीन से कहते हैं फसाद मत फैलाओ। तो ये पहला नुकता था हमारा। अब देखिए, इस आयत के अंदर पहले दो आयतों में दो सिफतें बयान हुई मुनाफिकीन की, यहाँ तीसरी सिफत मुनाफिकीन की बयान हो रही है। ये मुनाफिकीन के सिफात बयान करने का मकसद ये है कि आप माशरे के अंदर मुनाफिकीन से होशियार रहें। उनकी सिफात बयान की जा रही है, और अब हमने इससे पहले भी ये बात कही थी कि अहले कुफ्र की उतनी तफसील बयान नहीं हुई जितनी मुनाफिकीन की बयान हुई, क्योंकि मुनाफिकीन हमारे दरमियान ही के लोग होते हैं, हमारे अंदर घुले मिले हुए लोग होते हैं, ये हमारे अंदर रह करके हमको नुकसान पहुंचाने की कोशिश करते हैं। तो इनसे होशियार रहना ज्यादा जरूरी है, इनको पहचानना ज्यादा जरूरी है। काफिर तो खुद अपने कुफर का ऐलान करता है, जो खुला हुआ काफिर है वो नुकसान पहुंचाएगा तो भी आदमी उससे होशियार रहेगा, क्योंकि उसका कुफर वाजे है, उसका कुफर ऐलानिया है, वो अपने कुफर का ऐलान कर रहा है, उससे उतना नुकसान का अंदेशा नहीं है। लेकिन ये जो मुनाफिक है, ये छुपा हुआ है, ये हमारे अंदर ही कहीं छुपा हुआ है। तो इसकी सिफतें बयान की जा रही है ताकि इसकी पहचान अहले ईमान पर वाजे हो जाए और इसके फितनों से अहले ईमान अपने आप को महफूज रख सके। इसलिए मुनाफिकीन पर जितनी तफसील आ रही है, काफिरों पर और अहले ईमान पर उतनी तफसील नहीं आई। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं यहाँ पे मुनाफिकीन की सिफत, तीसरी सिफत बयान हो रही है सूरह बकरा में कि वो फसाद फैलाते हैं। फसाद फैलाना ये मुनाफिकीन की सिफत है, वो सुकून से नहीं रह सकते, वो माशरे को सुलह की हालत में, अमन व अमान की हालत में, सुकून व इत्मीनान की हालत में नहीं देख सकते। जब वो माशरे में सुकून व इत्मीनान देखते हैं तो उनको खलबली मची हुई होती है, उनको तकलीफ होती है, वो फसाद पसंद लोग होते हैं। मुनाफिकीन की सिफत यह है कि वो फसाद पसंद होते हैं, उनको तोड़ फोड़ और फसाद में उनका उनका शौक होता है, वो अहले ईमान को इत्मीनान और सुकून से नहीं देख सकते। फसाद फैलाना उनकी हॉबी होती है, उनका पसंदीदा मशगला होता है फसाद फैलाना। तो ये मुनाफिकीन की एक और सिफत बयान कर दी गई। अब फसाद का मतलब क्या होता है? फसाद जो है लुगत में सलाह की जिद को कहते हैं। सलाह का मतलब होता है कोई चीज बिल्कुल दुरुस्त हो, बैलेंस्ड हो, तो उसको कहते हैं सलाह। हर चीज जहां पर जैसी होनी चाहिए वैसे ही है तो ये कहेंगे सलाह। और चीजें जो एक बैलेंस है, वो बैलेंस अगर टूट जाए चीजों का तो उसको कहते हैं फसाद। कोई भी चीज में फसाद का मतलब ये होता है कि जो चीज जहां होनी चाहिए वहां पर नहीं है, जो एक बैलेंस होना चाहिए, एतदाल। इसलिए फसाद की इस्तेलाही तारीफ उलमा ने की है, खुरूज शय अनिल एतदाल, किसी चीज का जो एक बैलेंस्ड उसका एक सिचुएशन है उस बैलेंस से वो बाहर निकल जाए तो उसको फसाद कहते हैं। अब वो फसाद कभी जो है वो जिस्म के अंदर भी होता है कि जिस्म का एक बैलेंस होता है, आपके जिस्म में शुगर का लेवल कितना होना चाहिए, आपका बीपी का एक जो बैलेंस है वो कितना होना चाहिए, आपके खून में व्हाइट सेल्स कितने होने चाहिए, रेड सेल्स कितने होने चाहिए, वो एक बैलेंस है। अगर वो उससे कम हो जाए या ज्यादा हो जाए, उसका जो एतदाल है, जो उसका मोतदिल सिचुएशन है, वो अगर उससे बाहर निकल जाए तो उसको फसाद कहते हैं। तो फसाद का इस्तेलाही माना होता है किसी भी चीज का उसके एतदाल के, उसके उसका जो एक बैलेंस सिचुएशन है, उस बैलेंस सिचुएशन से बाहर चले जाना, उसका नज्म बिगड़ जाना, उसका खराब हो जाना, ये सुलह की जिद है। अब ये जो मुनाफिकीन से कहा जाता था, अल्लाह ताला ने फरमाया ला तुफसिदु फिल अर्ज, मुनाफिकीन से कहा जाता है फसाद मत फैलाओ, ला तुफसिदु फसाद मत फैलाओ। तो मुनाफिकीन कौन सा फसाद फैलाते थे कि उनको अल्लाह और उसके रसूल और अहले ईमान कहते थे फसाद मत फैलाओ? उन करते क्या थे वो कि उनसे कहा जा रहा था कि फसाद मत फैलाओ, फसाद मत करो जमीन पर? मुनाफिकीन का फसाद क्या था? मुनाफिकीन का सबसे बड़ा फसाद है कुफ्र, बल्कि जमीन पर सबसे बड़ा फसाद है कुफ्र, जमीन पर सबसे खतरनाक चीज है कुफ्र, अल्लाह की नाफरमानी, अल्लाह पर ईमान लाने से इनकार कर देना। और कुरान मजीद में भी इसको फसाद कहा गया है, अल्लाह ने फरमाया मिनहुम मन युमिनु बिह व मिनहुम ला युमिनु बिह व रब्बुका अअलमु बिल मुफ्सिदीन, कि इनमें से कुछ लोग वो हैं जो ईमान ले आए हैं और कुछ लोग वो हैं जो ईमान नहीं लाए हैं। व रब्बुका अअलमु बिल मुफ्सिदीन, और तुम्हारा रब फसाद फैलाने वालों को खूब तरीके से जानता है, तुम्हारा रब बेहतर जानता है कि कौन लोग हैं जो फसादी हैं।
तो यहाँ पर देखिए जो लोग ईमान नहीं लाए अल्लाह ताला ने उनको मुफसिद कहा है, यानी ये जमीन जो है ये पूरी कायनात ये अल्लाह ताला इसका मालिक है, और इसकी जो बैलेंस्ड हालत है इतदाल वाली हालत है वो ये है कि इस जमीन पर अल्लाह की फर्मा बरदारी की जाए, अल्लाह की इबादत की जाए, अल्लाह के अहकाम को नाफिज किया जाए, अल्लाह की शरीयत इस जमीन पर नाफिज की जाए, ये इसकी सुलह वाली इस्लाह वाली हालत है कि अल्लाह के जमीन पर अल्लाह का कानून नाफिज हो, अल्लाह की इबादत हो, अल्लाह पर ईमान ला जाए, अल्लाह की फर्मा बरदारी हो। इस जमीन पर अगर अल्लाह की फर्मा बरदारी नहीं हो रही, अल्लाह पर ईमान नहीं ला रहे लोग, अल्लाह के अलावा किसी और की इबादत हो रही है, ये सबसे बड़ा फसाद है हमारी दीन की नजर में, शरीयत की नजर में। कुरान जो हमको तसव्वुर देता है, जो कुरान का अकीदा है, कुरान के अकीदे के एतबार से सबसे बड़ा फसाद, सबसे बड़ा फितना, जिसको कुरान मजीद ने फितने से भी ताबीर किया है, सबसे बड़ा फसाद और सबसे बड़ा फितना क्या है, जमीन पर अल्लाह के अलावा गैरुल्लाह की इबादत, अल्लाह की पर ईमान को छोड़ करके गैरुल्लाह पर ईमान लाना, उसके सामने सर झुकाना, गैरुल्लाह की शरीयत को नाफिज करना, अल्लाह की शरीयत को ठोकर मार देना, ये सबसे बड़ा फसाद है। तो मुनाफिकीन का सबसे बड़ा फसाद ये था कि वो अल्लाह पर ईमान नहीं लाए थे, जबान से गरचे उन्होंने ईमान की दावेदारी की थी लेकिन अपने दिल से वो अल्लाह पर ईमान नहीं लेकर के आए थे, ये सबसे बड़ा फसाद था। और इसी से मुनाफिकीन को रोका जा रहा था कि सच्चा ईमान लेकर के आओ, वो ईमान लाओ जिसमें तुम्हारा दिल तुम्हारे जबान के साथ हो, सिर्फ जबान से ईमान का दावा काफी नहीं है, दिल से भी ईमान लेकर के आओ। सिर्फ जबान से ईमान का दावा करना और दिल में कुफ्र रखना ये फसाद था जिससे उनको रोका जा रहा था। इसी तरह से हर तरह की नाफरमानी ये फसाद है, कोई भी अल्लाह जमीन पर अल्लाह ताला की किसी भी तरह की नाफरमानी हो वो फसाद है, चाहे उसका ताल्लुक इबादात से हो, चाहे उसका ताल्लुक मामलात से हो। नमाज में सुस्ती करना फसाद है, रोजे नहीं रखना फसाद है, अल्लाह ताला ने जो हुकूक हमारे ऊपर आयद किए हैं उन हुकूक को अदा ना करना फसाद है, जो कवानीन अल्लाह ताला ने दुनिया के अंदर बनाए हैं उन कवानीन की इत्तेबा ना करना फसाद है। आप देखिए हदीसों के अंदर किन किन चीजों को फसाद कहा गया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लड़कियों के बारे में फरमाया कि इज़ा अताकुम मन तरज़ौना दीनहु व खुल्कहु फज़व्वजूह व इल्ला तकुन फिल अर्दि फितनतुन व फसादुन अरीस। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब तुम्हारे पास ऐसे लड़कों के रिश्ते आए जिनके दीन और अखलाक से तुम राजी हो, औलिया से खिताब किया जा रहा है क्योंकि लड़की का निकाह कराने का काम उसके वली का है, लड़की का खुद अपना निकाह नहीं करा सकती, उसके वली उसका निकाह कराएंगे, तो औलिया से खिताब करते हुए कहा जा रहा है कि जब तुम्हारे पास ऐसे लड़कों के रिश्ते आए जिनके दीन और अखलाक से तुम राजी हो तो अपनी बच्चियों की शादी करा दो, व इल्ला तकुन फिल अर्दि फितना व इल्ला तफअलू, और अगर ऐसा नहीं करोगे तकुन फिल अर्दि फितनतुन व फसादुन अरीस, तो जमीन पर फितना होगा और फसाद होगा। तो शरीयत का एक हुक्म है कि शादियां जल्दी हो, शादियां जल्दी नहीं होंगी माशरे में फसाद होगा, ज़िना का फसाद होगा, तो किसी भी तरह की अल्लाह ताला की नाफरमानी वो फसाद है। और ज़ाहिर सी बात है कि जो ये मुनाफिकीन थे ये बहुत सारी सूरतों में अल्लाह ताला की नाफरमानी करते थे, इसलिए हज़रत इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो है वो कहते हैं अल फसाद होना वल कुफ्र वल अमल बिल मासिया, ये फतुल कदीर के हवाले से मैंने नकल किया है कि इब्ने मसूद फरमाते हैं कि जो अल्लाह ताला ने फरमाया ला तुफ्सिदु फिल अर्ज़, तो यहाँ फसाद से मुराद क्या है, अल कुफ्र वल अमल बिल मासिया, कुफ्र करना अल्लाह ताला की का इनकार करना, वल अमल बिल मासिया और अल्लाह ताला की नाफरमानी करना। तो अगर ये सवाल किया जाए कि ला तुफ्सिदु जो कहा गया मुनाफिकीन को यहाँ पर उनको किस फसाद से रोका गया है, तो पहला फसाद क्या था, अल्लाह ताला का कुफ्र करना, अल्लाह ताला का इनकार करना जो उनके दिलों के अंदर था गरचे वो जबान से उसका इकरार नहीं करते थे, और दूसरा मुख्तलिफ तरह की गुनाहों में जो मुलव्विस थे, जैसे मुनाफिकीन के बारे में आता है कि वो नमाज पाबंदी से नहीं पढ़ते थे, नमाज में सुस्ती बरतते थे, झूठ बोलते थे, वादा खिलाफी करते थे, तो वो मुनाफिक जो होता है ना वो बहुत सारे गुनाहों का एक मजमुआ होता है, और जाहिर सी बात है कि वो गुनाह सिर्फ उसकी जात तक महदूद नहीं होते बल्कि वो जो गुनाह कर रहा होता है उसका नुकसान उसके इर्द गिर्द उसके मुआशरे में रहने वाले उसके उसका जो एक दायरा है उस दायरे के अंदर रहने वाले बहुत सारे लोगों को उसका नुकसान पहुंचता है, जैसे झूठ बोलना। अब जो झूठ बोलता है मुनाफिक तो उसका नुकसान सिर्फ उसकी जात तक नहीं रहता, उसके झूठ से दूसरों को भी नुकसान होता है। मुनाफिक वादा खिलाफी करता है तो वादा खिलाफी का जो नुकसान है वो उसकी जात तक महदूद नहीं रहता, उससे दूसरों को भी नुकसान पहुंचता है। मुनाफिक जो है वो गाली गलौज करता है तो वो गाली गलौज का नुकसान उसकी अपनी जात तक महदूद नहीं रहता, उससे दूसरों की इज्जतें भी दागदार होती हैं। मुनाफिक जो है वो बदकार होता है, खासतौर पर जो मदीना के मुनाफिकीन थे उनके बारे में ये बात बहुत मशहूर है, कुरान मजीद में भी उसका जिक्र किया गया कि वो
जिना करवाना और जो लौंडी होती थी उनसे पेशे करवाना, ये भी उनका एक मशगला था। तो उसका भी नुकसान, वो जो इनका एक जो मुनाफिकीन का जो किरदार होता है वो एक तरह से गुनाहों का मजमुआ होता है, और ये गुनाह जो है वो सिर्फ उसका नुकसान सिर्फ उनकी जात तक नहीं होता है, बल्कि वो अपने इन गुनाहों की वजह से पूरे मुआशरे को फसाद से अपने मुतासिर करते हैं। तो उनसे कहा जाता है कि तुम फसाद मत फैलाओ, इन गुनाहों के जरिए से लोगों को नुकसान मत पहुंचाओ, जो मुआशरे का एक बैलेंस है, जो मुआशरे का सुकून और इत्मीनान है उसको गारत मत करो, मुआशरे के अमन को नुकसान मत पहुंचाओ अपने गुनाहों के फसादात की वजह से। तो पहला फसाद है कुफर का फसाद, और दूसरा फसाद है नाफरमानी का, अल्लाह ताला की नाफरमानी का और मासियत और गुनाह का फसाद। तीसरी चीज इस्लाम की दावत की मुखालिफत। ये जो मुनाफिकीन जो जिनसे कहा जाता था कि फसाद मत फैलाओ, मतलब जो इस्लाम की दावत आगे बढ़ रही है उसकी मुखालिफत करके अलग अलग तरीकों से, कभी जिहाद की मुखालिफत, कभी दावत की मुखालिफत, कभी मुसलमानों को आपस में लड़ा देने की कोशिश करना, कभी जमाने जाहिलियत में उनको उस जमाने में होने वाले फितनों की तरफ लेकर के जाने की कोशिश करना, और इस्लाम की दावत में आड़ बने रहने की कोशिश करना, ये भी बहुत बड़ा फितना था, बहुत बड़ा फसाद था। क्योंकि इस्लाम नाम है इस्लाह का, मुसलमान अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस तहरीक को लेकर आगे बढ़े थे वो इस्लाह की तहरीक थी, इंसानियत की इस्लाह की तहरीक, और मुनाफिकीन अपना सारा जोर लगा रहे थे कि इस तहरीक को रोकें, इसको आगे ना बढ़ने दें, मुसलमानों की ताकत को तोड़ें, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो इनकलाब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुआशरे में लेकर के आ रहे थे उसमें ये आड़ बनने की कोशिश कर रहे थे। तो जाहिर सी बात है किसी भी इस्लाही तहरीक की मुखालफत करना ये फसाद है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो इस्लाम की तहरीक लेके आगे बढ़ रहे थे, इस्लाम की दावत लेके आगे बढ़ रहे थे, ये इस्लाह की दावत थी, ये अल्लाह की तरफ बुलाने की दावत थी, ये मुआशरे से अलग अलग तरह में के मुआशरे में पाए जाने वाले जो गुनाह थे, जो जराइम थे, जो बुराइयां मुआशरे के अंदर पाई जा रही थी उनको खत्म करने की ये तहरीक थी, और ये मुनाफिकीन उस तहरीक के मुकाबले में उसके आड़ बनकर के खड़े हुए थे। तो ये बहुत बड़ा फसाद था जो ये अपने किरदार के जरिए से फैला रहे थे, मुसलमानों की ताकत को कमजोर करने की कोशिश कर रहे थे, मुसलमानों की जो एक जमीयत है उसको तोड़ने की कोशिश कर रहे थे। तो ये बहुत बड़ा फसाद था, आपस में मुसलमानों को लड़ाने की कोशिश में लगे रहते थे। मुस्तकिल मुनाफिकीन का ये काम था कि अंसार को मुहाजिरीन के खिलाफ भड़काया जाए, फिर अंसार को आपस में लड़ा दिया जाए, ये भी उनकी बहुत कोशिश थी, खासतौर पर जो यहूद के मुनाफिकीन थे वो इस कोशिश में लगे रहते थे कि औस को खजरज से और खजरज को औस से लड़ा दिया जाए। जो इनके अंदर के भी मुनाफिकीन थे वो भी आपस में, जो औस और खजरज जो अंसार के दो बड़े कबीले थे जिनके जमाने जाहिलियत में बहुत इख्तिलाफात थे, वो कोशिश करते थे कि किसी तरह से इन इख्तिलाफात को दोबारा जिंदा करके ये जो मुसलमानों का आपसी इत्तेहाद जो इनकी सबसे बड़ी ताकत है उसको तोड़ दिया जाए। तो ये जो इस्लाम की दावत की मुखालफत भी डटे हुए थे इसको फसाद कहा गया, कि अपनी सरकशियों की वजह से, अपने मुजरिमाना साजिशों की बुनियाद पर मुसलमानों की ताकत को कमजोर करने की कोशिश मत करो, इस्लाम की दावत की मुखालफत मत करो। तो ला तुफसिदू जो कहा गया फसाद मत फैलाओ, उसमें एक तीसरा पहलू ये भी है। पहला पहलू कि कुफर करने वाले थे तो इनको कुफर से रोका गया, दूसरा पहलू ये जो मुख्तलिफ तरह के गुनाह और जराइम करते थे जिसकी वजह से माशरे में मनफियत और निगेटिविटी फैल रही थी उससे इनको रोका गया, और तीसरा ये कि इस्लाम की दावत को तोड़ने के लिए जो ये अपनी साजिशें करते थे उनसे इनको बाज रहने का हुक्म दिया गया, ला तुफसिदू फिल अर्ज कह करके। चौथा, काफिरों को दोस्त बना करके मुसलमानों के खिलाफ उनकी मदद करना, ये भी एक जुर्म था, एक फसाद था जो ये मुस्तकिल कर रहे थे। अल्लाह ने कुरान मजीद में इसको भी फसाद कहा, अल्लाह ने फरमाया वल्लदीन कफरू बाज़ुहुम औलिया बाद इल्ला तफअलूहु तकुन फितनतुन फिल अर्दी व फसादुन कबीर। अल्लाह ताला ने फरमाया कि काफिर जो है उनके दोस्त आपस में काफिर ही होंगे, मुसलमान काफिर का गहरा वली दोस्त और बिल्कुल जो एक दिल की गहराइयों से जो दोस्ती होती है किसी मुसलमान की काफिर के साथ नहीं हो सकती। पर मैं तुम ऐसा मत करो वरना क्या होगा, तकुन फिल अर्द फितनतुन फिल तकुन फितनतुन फिल अर्ज, जमीन पर फितना फैलेगा और फसाद उन कबीर और फसाद होगा। तो ये जो मुनाफिकीन थे यही करते थे कि इन्होंने मुख्तलिफ तरह के काफिरों के जो तबकात थे उनसे दोस्ती गांठ के रखी हुई थी, जो काफिर थे मदीना के अंदर उनसे भी, जो यहूद थे मदीना वाले उनसे भी, हत्ता कि ये अपने ताल्लुकात इन्होंने बना करके रखे थे जो मक्का के मुशरिकीन हैं उनके साथ भी, सबके साथ इनके दरपर्दा ताल्लुकात थे, और ये कोशिश करते थे कि इन काफिरों के जरिए से मुसलमानों को नुकसान पहुंचाएं, मुसलमानों का राज पाश कर दें। इसलिए देखिए आप अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कोई बहुत बड़ी कार्रवाई करते थे तो बहुत खामोशी के साथ करते थे,
किसी को पता नहीं होता कि लग्न में क्या करने जा रहा है, हत्ता कि कोई सरिया या फौज लेकर के भी लग्न में निकलते तो अगर मशरिक में जाना है तो जुनूब की तरफ निकलते ताकि लोगों को अंदाजा ना हो कि उनको किस तरफ जाना है। आखिरी वक्त में अल्लाह के नबी बताते हैं हमको फला कबीले पे चढ़ाई करना है। वजह क्या थी? क्या अल्लाह के नबी को सहाबा पे इत्मीनान नहीं था? इस बात के सहाबा से खौफ नहीं था। खौफ किन से था? मुनाफिकीन से था कि इनको अगर पता चल गया कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्लानिंग क्या है तो ये मुसलमानों का राज फाश कर देंगे। तो ये मुनाफिकीन ये बहुत कोशिश करते थे कि मुसलमानों के साथ मिल करके उनके राज हासिल करो, उनकी क्या मुस्तकबिल के लिए प्लानिंग है, क्या वो सोच रहे हैं वो हासिल करके फिर वो बातें काफिरों तक के पहुंचा दो। तो मुसलमानों के खिलाफ काफिर को जो ये ताउन करते थे, काफिरों की जो मदद करते थे, जो काफिरों के लिए मुसलमानों में रह करके जासूसी करते थे, उसको फसाद कहा गया कि इन काफिरों को अपना दोस्त बना करके इनको। इसलिए देखिए बाज़ हमारे मुफस्सिरीन ने बात लिखी है कि काना फसाद المنافقین فی الارض انهم كانوا مما يلون الكفار ويمالئونهم على المسلمين بافشاء اسرارهم الیہم واقرائهم علیہم کہ یہ کیا کرتے تھے؟ یہ کافروں کے ساتھ مل کر کے مسلمانوں کے راز فاش کیا کرتے تھے اور مسلمانوں کو دھوکا دیتے تھے اور اس کی وجہ سے فتنے برپا ہوتے تھے۔ تو یہ جو مسلمانوں کے خلاف کافروں کے ساتھ مل کر کے، اور یہ ہمارے دور میں بھی ایسے بہت سارے منافقین پائے جاتے ہیں، مسلمانوں کے ملک میں رہنے والے، بہت سارے مسلمانوں کے ملک سے تعلق رکھنے والے، وہ اپنے ہی ملک کے خلاف کسی کافر ملک میں بیٹھ کر کے سازشیں کرتے ہیں اور ان کو بدنام کرنے کی کوششیں کرتے ہیں۔ تو اپنے یہ دیکھ، میں نے پہلے بھی اس سے غالباً پہلے بھی یہ بات آپ لوگوں سے کہی ہے کہ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کی بات، ہم پرٹیکولر کسی آدمی کو بول تو نہیں سکتے کہ منافق ہے، پر منافقانہ کردار ہم کو اپنے معاشرے میں بہت سارے لوگوں کے اندر دکھائی دیتا ہے۔ آپ ٹی وی چینل پر جا کر کے دیکھ لیں کہ بہت سارے لوگ جن کے نام مسلمانوں کی طرح ہیں لیکن مسلسل ان کا موقف جو ہے وہ مسلمانوں کے خلاف ہوتا ہے۔ وہ ایک بہت مشہور ایک بلوچی جو ہے دانشور ہے، وہ مسلسل مسلمانوں کے خلاف بولتا رہتا ہے۔ دیکھیے مجھ کو نام نہیں یاد آ رہا ہے، بہت مشہور آپ میں سے کسی کو، بلوچستان کا ہے نا، وہ اکثر جو ہے کسی ٹی وی ڈیبیٹ میں مسلمانوں کے خلاف ہی مسلسل زہر اگلتا رہتا ہے۔ تو ایسے جی میں یہ سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ ہمارے معاشرے کے اندر بھی ایسا نہیں کہ یہ منافقین جو ہے وہ صرف اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں پائے جاتے ہیں، ہمارے زمانے میں بھی بہت بڑی تعداد میں ایسے لوگ ہیں جن کو ہم یہ تو کہہ نہیں سکتے کہ یہ منافق ہے لیکن ان کا کردار وہی منافقانہ ہے۔ ہاں طارق فتح، دیکھیے کسی بھائی نے ہمارے بتایا کہ طارق فتح جو ہے وہ بہت مشہور ہے بندہ، آپ دیکھیں گے کہ مسلسل ٹی وی چینل پر میڈیا پر بیٹھ کر کے بندہ کیا کرتا ہے، مسلمانوں کے خلاف ہے جو بول رہا ہوتا ہے۔ نام کے لیے تو یہ بھی مسلمان ہے، یعنی اس کا نام بھی مسلمانوں کی طرح ہے تو نام کے لیے بھی مسلمان ہے، لیکن اس کا پورا کام کیا ہوتا ہے؟ اس کا پورا کام یہ ہوتا ہے کہ میڈیا چینلز پہ بیٹھ کر کے، ٹی وی چینلز پر بیٹھ کر کے مسلسل مسلمانوں کے خلاف زہر بولنا، ان کو بدنام کرنے کی کوشش کرنا۔ ابھی جلدی جو ہے وہ ایک اور کون سے کیا خان سر کے نام سے کوئی بندہ جو ہے وہ مسلسل مسلمانوں کی شبیہ کو بگاڑنے کی کوشش کر رہا ہے اپنے یوٹیوب چینل کے ذریعے سے بھی، اور پھر ایسے لوگ جب میڈیا والوں کے ہاتھ میں لگتے ہیں تو پھر ان کو پروموٹ بھی وہ بہت کرتے ہیں۔ تو میں صرف ایک کچھ مثالیں دے رہا ہوں کہ آپ کو ہمارے دور میں بھی اس طرح کے بہت سارے افراد مل جائیں گے جو ہیں تو ہمیں شامل، وہ خود کو مسلمان کہتے ہیں، ان کا اسلام کی دعوے داری ہے لیکن ان کا کردار مسلسل مسلمانوں کے خلاف ہوتا ہے۔ ان کی پوری کوششیں یہ ہوتی ہیں کہ مسلمانوں کو نقصان پہنچایا جائے، ان کے خلاف زہر اگلنا اور ان کے راز فاش کرنا۔ تو یہ ایک کردار اس زمانے میں بھی منافقین کا تھا کہ وہ رہتے تھے مسلمانوں کے ساتھ، ان کے راز حاصل کر کے پھر کافروں کو پہنچا کر کے ان کی ہمدردیاں مسلمانوں سے زیادہ کافروں کی طرف تھی۔ تو ایسے بہت سارے منافقین ہم کو آپ کو مل جائیں گے۔ ہاں دیکھیے کسی بہن نے جو ہے وہ کہا وسیم رضوی، بہت ابھی آج کل اس کا چرچا بھی بہت زیادہ ہے۔ تو یہ اصل میں یہاں تک آپ کو پہنچانا چاہ رہا ہوں کہ ہم جو ہے قرآن مجید کو، جو قرآن مجید میں منافقین کے متعلق آئے ہیں، ان کو ہم محض تاریخ سمجھ کر کے نہ پڑھیں کہ یہ تو ایک تاریخ کے ایک مرحلے میں فلاں قسم کے منافقین پائے جاتے تھے، ان کے بارے میں بات ہو رہی، یہ تاریخ نہیں ہے۔ منافقین کا ایک طبقہ ہمیشہ مسلمانوں کے درمیان رہے گا اور وہ اپنی سازشیں کرتا رہے گا، مسلمانوں کو نقصان پہنچانے کی کوششیں کرتا ہے۔ سوچیے کتنی بڑی بات ہے، یہ وسیم رضوی ٹائپ کے جو لوگ ہیں جنہوں نے باقاعدہ یہ دعویٰ کیا کہ قرآن مجید سے آیتیں نکال کر کے ان کو تبدیل کر دیا جائے۔ تو وہ جو اللہ تعالیٰ نے منافقین کی صفات بیان کی نا، وہ ایک تاریخ صرف نہیں ہے کہ مسلمانوں کی ایک تاریخ ہے
और आपको पता चल जाए कि अल्लाह के नबी के जमाने में मुनाफिकीन ऐसे हो गए थे। इसका मकसद बाकायदा ये है कि मुसलमानों को ये बताया जाए कि देखो ये किरदार होता है मुनाफिकीन का, ये तुम्हारे दौर में भी ऐसे किरदार के लोग पाए जाएंगे, तो इनसे होशियार रहना, इनसे बच करके रहना, ये बहुत खतरनाक है तुम्हारे लिए। आप सोचिए ये जो दो चार नाम मैंने गिनवाए हैं, अहले कुफ्र की बड़ी से बड़ी जमीयत मुसलमानों को नुकसान नहीं पहुंचा सकती जितना नुकसान ये पहुंचाते हैं मुसलमान, क्योंकि ये हमारे अंदर के लोग हैं, ये हमारे दायरे में रहने वाले, ये मुसलमान कहलाने वाले। यही बातें यानी एक जमाने से बहुत सारे काफिर हैं जो कुरान मजीद की आयतों पर एतराज करते हैं, पर उनकी एतराजात को मुसलमान इतनी अहमियत नहीं देते, और वो क्योंकि है काफिर, वो तो कुरान को अल्लाह की किताब ही नहीं मानते, वो तो एतराज करेंगे। लेकिन जो मुसलमानों के दरमियान रह करके और ये दावा करे कि कुरान मजीद तब्दील कर दिया गया, फला फला आयतें कुरान से निकाल दी जाए, आप सोचिए इसका इम्पैक्ट कितना बड़ा होता है, इसका नुकसान कितना बड़ा होता है। इसलिए कुरान मजीद ने मुनाफिकीन का जिक्र जो है वो इतनी तफसील से किया है। तो ये मैंने जो कुछ मिसालें बयान की, जो कुरान मजीद ने जो एक सिफतें बयान की, इन सिफतों को आप मद्देनजर रखेंगे तो आपको अपने मुआशरे में अच्छी खासी तादाद में ऐसे मुनाफिकीन दिखेंगे जो गैरों के साथ रह करके मुसलसल, गर्चे उनका नाम मुसलमानों जैसा है, लेकिन वो हर मिली मसले में आपको हमेशा मुसलमानों के अपोजिट में ही खड़े हुए दिखाई देंगे, वो कभी मुसलमानों के साथ नहीं दिखाई देंगे। जैसे मुनाफिकीन के बारे में आता है कि जब कोई खौफ का मरहला आता है तो ये सोचते हैं कि काश हम मुसलमानों के बाहर होते, मदीना के बाहर होकर के और मुसलमानों को मिलने वाली तकलीफों के मजे ले रहे होते तो आज आपको हमारे दौर में भी ऐसे लोग दिखेंगे। बाबरी मस्जिद से लेकर के सारे रिजर्वेशन तक के मामलों में आप देखेंगे कि एक तबका ऐसा है जिसका नाम मुसलमानों की तरह है लेकिन उसके मुंह में जबान काफिरों वाली होती है, नाम उसका मुसलमानों की तरह है लेकिन वो काफिरों की जबान बोल रहा होता है, वो दुश्मनों की जबान बोल रहा होता है, उसकी जबान से हमेशा मुसलमानों के लिए जहर ही निकल रहा होता है। तो ये किरदार बहरहाल पाया जाता है, अफराद खत्म हो गए, मुनाफिकीन जो अल्लाह के जमाने में तो वो खत्म हो गए, पर ये मुनाफिकाना किरदार ये हर जमाने में मुसलमानों के दरमियान पाया जाएगा, और इसलिए इतना चौकन्ना मुसलमानों को किया जा रहा है कि इनका नुकसान जो है ना वो बहुत शदीद है। ये जो गजक आपको पहुंचाएंगे, ये जो तकलीफ पहुंचाएंगे, वो बाहर का खुला हुआ दुश्मन आपको नहीं पहुंचा सकता। इसलिए इस टाइप के जो लोग होते हैं मुनाफिकीन ना, ये काफिरों के बहुत महबूब होते हैं। देखिए भी आगे कहा जाएगी ना, वैदा खलो इला शयातीनहिम, कि ये मुनाफिकीन जब अपने सरदारों के पास जाते हैं जिनके शैतान हैं, तो ये काफिरों के बहुत महबूब होते हैं। ये जो मुनाफिकीन थे यहूदियों को बहुत महबूब थे, ये मक्का के मुशरिकीन को बहुत महबूब थे, क्योंकि उनको पता था कि ये गर्चे उनके दरमियान में है लेकिन ये हमारा पियादा है, ये मुसलमानों के दरमियान में हमारा पियादा है जो हम चल रहे हैं, हमारा मोहरा है जो उनके दरमियान चल रहे हैं। तो वो उस जमाने में भी जो मुनाफिकीन थे, वो उस जमाने के जो मुशरिकीन और काफिर थे उनके बहुत महबूब थे, और हमारे दौर में भी जो एक मुनाफिकाना किरदार रखने वाले लोग हैं ना, वो हमारे जमाने के भी जो मुशरिकीन हैं काफिरीन हैं उनके बहुत महबूब हैं। यानी ऐसे लोगों को देखिए आप, जितना जल्दी स्टेज मिल जाता है और जितना ज्यादा इनको अप्रिशिएट किया जाता है हमारे जो गोदी मीडिया है उस पर, आप देखेंगे कि किसी हक बात बोलने वाले, मुसलमानों के हक में बात करने वाले, सच्ची बात करने वालों को वैसा वो उतना ना अप्रिशिएट किया जाता है ना उतना जो है वो वेलकम किया जाता है उनको। तो ये मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि ये जो है वो बुनियादी तौर पर चार चीजें हैं जिनको फसाद कहा गया, और ये फसाद जो है वो मुनाफिकीन फैलाते हैं। पहला कुफ्र करना, दूसरा मुख्तलिफ तरह की नाफरमानियां और गुनाह और जराइम, खासतौर पर जो अखलाकी जराइम ये मुनाफिकीन करते थे। तीसरा जो है इस्लाम की दावत की मुखालफत करना और इस्लाम की तहरीक के आड़े आना और उसको रोकने की, उसको पीछे करने की, उसको दबाने की मुसलसल कोशिशें करना, और चौथा काफिरों को दोस्त बना करके मुसलमानों के खिलाफ उनकी मदद करना। ये काफिर के एक जो फसाद एक उसका एक सिफत बयान की गई उसका खुलासा है। कोई सवाल हो तो आप कर सकते हैं, फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं इंशाल्लाह। तो जब इनसे कहा जाता है कि तुम फसाद मत फैलाओ तो ये क्या कहते हैं, जब इनसे कहा जाता है फसाद मत फैलाओ तो ये कहते हैं हम थोड़ी फसाद फैला रहे हैं, हम तो मुस्लिहीन हैं, हम तो इस्लाह करने वाले हैं, हम तो कालू इन नमा नह मुस्लिह। जब इनसे कहा जाता है फसाद फैलाओ तो ये कहते हैं हम तो सुलह करने वाले, हम तो इसलाह करने वाले, हम चीजों को बिगाड़ नहीं रहे बल्कि उनको दुरुस्त कर रहे हैं। फसाद का मतलब होता है चीजों को बिगाड़ना और इसलाह का मतलब होता है बिगड़ी हुई चीजों को दुरुस्त करना। अल्लाह की नाफरमानी फसाद है तो काफिर भी फसाद, जाहिर सी बात है काफिर भी फसाद करने वाले, काफिर भी क्योंकि अल्लाह की नाफरमानी फसाद है तो काफिर भी फसाद करने वाला है,
इसमें कोई शक नहीं कि कुफर तो सबसे बड़ा फसाद है, तो जाहिर बात है काफिर भी फसाद फैलाने वाला है। मुनाफिकीन का मसला है कि मुसलमानों के दरमियान में रह करके वो फसाद फैलाते हैं, ये ज्यादा बड़ा प्रॉब्लम है। मुनाफिक की सजा क्या है? मुनाफिक जहन्नम के सबसे निचले तबके में जाएगा, मुनाफिक जो है वो सबसे निचले तबके में जाएगा, अल्लाह ने फरमाया। तो जब इन मुनाफिकीन से कहा जाता है फसाद मत फैलाओ, तो ये कहते हैं हम तो फसाद का फैला रहे हैं, हम तो इस्लाह करने वाले, यानी जो है वो एक तो ये फसाद फैलाने वाले, और जब इनको इनके फसाद से रोका जाता है तो ये कहते हैं नहीं हम फसाद नहीं फैला रहे, हम जो काम कर रहे हैं वो तो इस्लाह का काम है, हम तो चीजों को दुरुस्त कर रहे हैं। तो आप देखिए हर दौर में जो है ना वो फसादियों का यही दावा रहे हैं, हर दौर में, किसी भी दौर में ऐसा नहीं हुआ कि फसाद फैलाने वालों ने खुद को मुफसिद तस्लीम कर लिया। हर दौर में ये रहा है कि जो लोग माशरे के अंदर फसाद फैलाते हैं, जरायम का इर्तिकाब करते हैं, वो अपने आप को दावा ये करते हैं कि हम ही हक पर हैं और हम जो कुछ भी कर रहे हैं ये फसाद नहीं है बल्कि ये इस्लाह का काम है। अल्लाह देखिए फिरौन के बारे में अल्लाह ने फरमाया कि قال فرعون ما اوريكم الا ما ارى وما اهديكم الا سبيل الرشاد। फिरौन जो बनी इसराइल पर उसने जुल्म की इंतहा कर दी और अलग अलग तरह के जरायम का इर्तिकाब किया, वो भी जब अपने कौम वालों के सामने आते तो वो क्या कहता है, वमा अहदीक मिल्ला सबील रशाद, कि मैं तो तुमको जो सीधा रास्ता है उसकी तरफ रहनुमाई कर रहा हूँ, मैं कोई बुरा काम नहीं कर रहा हूँ बल्कि मैं सही रास्ते की तरफ तुम्हारी रहनुमाई कर रहा हूँ। तो इन मुनाफिकीन से जब कहा जाता है कि फसाद मत फैलाओ, तो ये कहते हैं हम जो कर रहे हैं वो फसाद नहीं है, हम जो कर रहे हैं वो तो इस्लाह का काम है, हम तो इस्लाह का काम, मुस्लिम जो है वो इस्लाह से इसमें फाइल है, असलाह युसलिहो से इसमें फाइल है। मुस्लिह का मतलब होता है इस्लाह करने वाला, चीजों को दुरुस्त करने वाला, और मुफसिद का मतलब होता है चीजों को बिगाड़ने वाला। तो ये कहते हैं हम चीजों को बिगाड़ नहीं रहे बल्कि उनको दुरुस्त कर रहे हैं। मुनाफिकीन किसको इस्लाह समझते थे? हजरत इब्ने अब्बास फरमाते हैं कि इन्नमा नहनु मुस्लिहून का मतलब है इन्नमा नुरीदुल इस्लाह बैनल फरीकैन मिनल मोमिनीन व अहलिल किताब, कि जब ये मुनाफिकीन जो है वो अहले किताब से मिल करके और मुसलमानों के खिलाफ साजिशें करते थे, उनके खिलाफ उनको भड़काते थे, जब इनसे कहा जाता था कि ये फसाद मत फैलाओ, ये दूसरों से मिल करके मुसलमानों के खिलाफ साजिशें मत रचो, तो कहते हैं हम साजिश थोड़ी रच रहे हैं, हम तो दोनों को यानी अहले किताब और अहले ईमान को करीब लाने की कोशिश कर रहे हैं। हम वो क्या बोलते हैं भाई, आजकल एक बड़ा जो है वो एक इस्तेलाह बहुत मारूफ है, इंटरफेथ हारमोनी, कि हम जो है वो एक इंटरफेथ डायलॉग के लिए एक स्टेज फराहम करने की कोशिश कर रहे हैं, एक बैनल मजाहिब एक हारमोनी पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं। तो ये इनका ये दावा था कि वो जो हम काफिरों के पास जाकर के बैठते हैं, जो हम अहले किताब के पास जाकर के बैठते हैं, इसका मकसद फसाद फैलाना थोड़ी ना है, हम तो दोनों फरीकों को करीब लाने की कोशिश कर रहे हैं। हाँ, ये हम एक मजहबी रवादारी के लिए कोशिशें कर रहे हैं। तो ये इसको समझते थे कि हम बड़े इस्लाह का काम कर रहे हैं, हम कोई फसाद नहीं फैला रहे। तो अल्लाह ने फरमाया इन्नमा, ये कहते हैं इन्नमा नहनु मुस्लिहून। अच्छा, इन्नमा नहनु मुस्लिहून, ये जो ये इन्होंने सिर्फ ये नहीं कहा कि हम इस्लाह करने वाले, इन्होंने कहा इन्नमा नहनु मुस्लिहून, कि हम नहीं है मगर सिर्फ इस्लाह करने वाली। जो कुछ भी इन्नमा जो है वो हसर के लिए आता है, ये इन्नमा का लफ्ज जो है वो हसर के लिए, हसर का मतलब इसके अंदर सिर्फ के माने पाए जाते हैं। इन्नमा जब कहीं पर भी लफ्ज आए तो इसके माने सिर्फ के माने इसके अंदर पाए जाते हैं। तो फरमाया इन्नमा नहनु मुस्लिहून, कि जो ये कहते हैं कि जो कुछ भी हम कर रहे हैं वो सिवाय इस्लाह के और कुछ नहीं है, यानी ये बता रहे हैं कि हमारा जो भी काम है वो सिर्फ और सिर्फ इस्लाह करना है, यानी ताकीद कर रहे हैं कि तुम हमको हम पर फसादी होने का इल्जाम लगा रहे हो, हम तो जो कुछ भी कर रहे हैं वो खाली से इस्लाह का काम है, इस्लाह के अलावा हम कुछ भी नहीं करते। तो ये इन्नमा जो है वो हस्र लगेगा, इन्नमा से पहले अल लगा दिया जाता है, इन्नमा नहनुल मुस्लिहून, तो इसका मतलब ये हो जाता कि सिर्फ हम ही है जो इस्लाह करने वाले, लेकिन अलिफ लाम नहीं लगाया गया। ये फर्क होता है अलिफ लाम लगाने और ना लगाने से, अगर इन्नमा नहनुल मुस्लिहून कहा जाता तो तर्जुमा ये करना पड़ता कि सिर्फ हम ही तो है जो इस्लाह करने वाले। बाज़ मुफस्सिरीन ने यह तर्जमा करने की कोशिश की है, बाज़ मुफस्सिरीन ने यह समझा कि नमा का जो हसर है उसका मतलब यह है कि मुनाफिकीन ये दावा कर रहे हैं कि सिर्फ हम ही इस्लाह करने वाले, हमारे अलावा और कोई इस्लाह करने वाला नहीं। लेकिन ये बात दुरुस्त नहीं, शेख इब्न उसैमीन ने यह बात लिखी है कि अगर यहाँ पे मुस्लिहून से पहले अलिफ लाम आ जाता तो तर्जुमा यूं होता कि सिर्फ हम ही तो है जो इस्लाह करने वाले, लेकिन यहाँ पे अलिफ लाम नहीं आया। तो ये इन्नमा जो है, इन्नमा का जो हसर है वो सिर्फ सिफत के लिए कि हम जो कुछ भी कर रहे हैं वो सिर्फ और सिर्फ इस्लाह है, वो फसाद नहीं है।
तो ये फर्क समझना चाहिए। अगर अलिफ लाम होता तो माना होता कि हम ही अकेले हैं जो इस्लाह करने वाले, हमारे अलावा और कोई इस्लाह करने वाला नहीं है, लेकिन यहाँ पे अलिफ लाम नहीं आया तो तर्जुमा होगा कि जो कुछ भी हम कर रहे हैं वो सिर्फ इस्लाह ही है, यानी हमारे अलावा भी दूसरे लोग होंगे इस्लाह करने वाले, पर हम भी इस्लाह करने वाले ही हैं, हमारा कोई काम फसाद नहीं। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि तुम फसाद मत फैलाओ, अहले ईमान इनको मना करते कि तुम फसाद मत फैलाओ, अल्लाह के रसूल इनको मना करते तुम फसाद मत फैलाओ, तो ये कहते हैं हम फसाद का फैला रहे हैं, तो इस्लाह का काम कर रहे हैं, हम तो ये कोशिशें कर रहे हैं कि दोनों मजाहब के लोगों को करीब लाया जाए, दोनों के दरमियान एक हारमोनी पैदा की जाए, दोनों के दरमियान एक अच्छा मिजाज और दोस्ती बनाई जाए, तो ये समझते हैं कि हम जो काम कर रहे हैं वो इस्लाह का काम है। अल्लाह ने फरमाया अला इन्नहुम हुमुल मुफ्सिदून, हरगिज़ नहीं, सुन लो जान लो, इन्नहुम हुमुल मुफ्सिदून, बेशक यही लोग असल में फसाद फैलाने वाले हैं। देखिए अल्लाह ताला ने, क्योंकि इन्होंने इन्नमा कह करके बहुत ताकीद की थी कि हम इस्लाह करने वाले, तो अल्लाह ताला ने बहुत ताकीद से इनको मुफ्सिद, यानी कई चीजें लाई गई ताकीद के लिए, अल्लाह अल्लाह भी ताकीद के लिए आता है, अल्लाह को क्या कहा जाता है, हरफ तंबीह। जैसे आप कभी उर्दू में बात करते हुए कहते हैं कि याद रखो, जान लो, सुन लो, खबरदार हो जाओ, तो ये जो अल्फाज, आप ये जो एक्सप्रेशन होता है उस वक्त आपका कि सुन लो, जान लो, सुनो, खबरदार हो जाओ, तो उसके लिए जो उर्दू में लफ्ज आता है ना, उसके लिए अरबी में आता है अल्लाह। तो एक्सप्रेशन समझे, बाज मरतबा लफ्ज जो है ना उसका खालिस तर्जुमा काफी नहीं होता, उसके लिए एक्सप्रेशन उसका समझना जरूरी। तो अल्लाह का जो एक्सप्रेशन है वो ये कि जान लो, खबरदार हो जाओ, सुन लो, इन्नहुम हुमुल मुफ्सिदून, इन्ना भी ताकीद के लिए आता है, हर्फ ताकीद है, इन्नहुम हुमुल मुफ्सिदून, अगर सिर्फ इन्नहुमुल मुफ्सिदून कहा जाता तो भी बात वाजे हो जाती, लेकिन हुम की जो जमीर है उसको अलग से जिक्र किया गया, इसको जमीर मुनफसिल कहते हैं, अलग से जिक्र कर दिया गया उसको, ये भी किसके लिए आता है, ताकीद के लिए आता है। तो जान लो बेशक यही लोग अल मुफ्सिदून, अब यहां मुफ्सिदून देखिए, वहां पर इन्नमा नहनु मुस्लिहून में अलिफ लाम नहीं लगाया गया, तो इनका ये दावा नहीं था कि हम अकेले इस्लाह करने वाले, हमारे अलावा कोई इस्लाह करने वाला नहीं, लेकिन अल्लाह ताला ने यहाँ पे फरमाया अल्लाह इन्नहुम हुमुल मुफ्सिदून, कि हकीकत में जिनको फसाद फैलाने वाला कहते हैं वो तो यही लोग हैं, अल मुफ्सिदून, अलिफ लाम लगा करके और ताकीद पैदा कर दी गई, मुफ्सिद पर अलिफ लाम, तो एक तो अला हरफ तंबीह लाया गया, दूसरा इन्ना हरफ ताकीद जो ताकीद के लिए लाया गया, तीसरा हुम की जो जमीर है उसको अलग से जिक्र कर दिया गया, अगर इन्नहुमुल मुफ्सिदून कहा जाता तो भी बात काफी थी, लेकिन ये हुम जो है इसको अलग से भी जिक्र किया गया, देखिए डबल आ गया ना, एक हुम यहाँ पर भी आया और उसके बाद ये हुम एक और आया, तो इसको जमीर मुनफसिल कहते हैं, इसको अलग से जिक्र किया गया, जो हम तर्जुमे में कह रहे हैं कि यही फसाद फैलाने वाले हैं, तो यही पर जो हम जोर लगा रहे हैं, ये फसाद फैलाने वाले नहीं कह रहे ना, यही फसाद फैलाने वाले, वो क्यों करें, क्योंकि हुम को अलग से भी जिक्र किया गया, तो उस हुम को डबल जिक्र करने की वजह से ये में ताकीद पैदा हो गई, तो हम उस ये की ताकीद को यही से बयान कर दें कि जान लो बेशक यही लोग हकीकत में फसाद फैलाने वाले, तो जो हकीकत में हम कहें अल मुफ्सिद, असल फसाद फैलाने वाले यही लोग हैं, तो ये अल्लाह, क्योंकि इन्होंने बहुत अपनी ताकीद से दावा किया था कि हम इस्लाह करने वाले हैं, तो अल्लाह ताला ने बहुत ताकीद से कहा कि यही लोग असल में फसाद फैलाने वाले, जो भी फसाद माशरे के अंदर फैल रहा है इसमें इनका बड़ा बहुत बड़ा किरदार है, अपने कुफर के जरिए से फसाद फैलाने वाले, अल्लाह की नाफरमानियां करके फसाद फैलाने वाले, मुसलमानों के राज फाश करके फसाद फैलाने वाले, मुसलमानों के इख्तलाफ डाल करके फसाद फैलाने वाले, वलाकिल्लाह शुरून, लेकिन इनको इसका शुरूर नहीं है, ये फसाद भी फैला रहे हैं और ये समझ रहे हैं कि हम बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, इनको लग रहा है कि हम इस्लाह का काम कर रहे हैं, हकीकत में ये इस्लाह नहीं कर रहे, ये फसाद फैला रहे हैं, यानी देखिए कभी कभी मुनाफिक जो होता है ना वो समझ रहा होता है कि मैं तो बहुत अच्छा काम कर रहा हूँ, ये जो मैं काम कर रहा हूँ ये बहुत अच्छा काम है, इस्लाह का काम है, मैं बड़ा तुर्रम खान हूँ और मैं अपने जरिए से समाज में एक तब्दीली लाना चाहता हूँ, एक मुस्बत तब्दीली लाना चाहता हूँ, और ये जो सारी मेरी तवद्दो है उस मुस्बत तब्दीली के लिए है, हालांकि वो जो कर रहा होता है वो तब्दीली नहीं है, वो कोई मुस्बत तब्दीली नहीं है, वो कोई इनकलाब नहीं है, वो फसाद है, लेकिन वो समझ रहा है कि मैं बहुत अच्छा काम कर रहा हूँ, वला किल्ला शुरू, इनको शूर नहीं, ये समझ नहीं पा रहे कि ये क्या कर रहे हैं, ये बहुत आसान सी बात समझनी थी, थोड़ा सा भी गौर करते अपने मामले में तो ये समझ जाते कि हम फसाद फैला रहे हैं, लेकिन इनको अल्लाह ताला ने यानी मुनाफिकीन से अल्लाह ताला ने बसीरत छीन ली है, हक को बातिल की पहचान करने का जो एक शुरूर होता है अहले ईमान, क्या वो शुरूर अल्लाह ताला ने इनसे छीन लिया, एक अहले मोमिन जो होता है ना उसके दिल में एक नूर होता है, उस नूर के जरिए से वो हक और बातिल में फर्क कर ले जाता है, इस्लाह और फसाद में फर्क कर ले जाता है, अल्लाह ताला ने मुनाफिकीन के दिलों से वो नूर छीन लिया है, जैसे अल्लाह ने ईमान वालों के बारे में फरमाया उमैय्यत तक़िल्लाह यजअल्लहु फुरकान, ग़ालिबन इसी तरह किया है कि जो अल्लाह से डरता है अल्लाह ताला उसके लिए फुरकान, फुरकान का मतलब क्या होता है,
वो सलाहियत जिसके जरिए से बंदा हक और बातिल में फर्क करता है। तो अल्लाह ताला अहले ईमान को फुरकान अता फरमाते हैं, हक और बातिल के दरमियान फर्क करने का एक शुरूर अल्लाह ताला देते हैं। मुनाफिकीन से वो शुरूर छीन लिया जाता है, उनसे उनसे वो बसीरत छीन ली जाती है, उनसे वो विजडम छीन लिया जाता है, उनसे वो हिकमत छीन ली जाती है, फिर वो अंधा हो जाता है, उसका दिल अंधा हो जाता है और वो हक और बातिल के दरमियान फर्क नहीं कर पाता। वो हक के खिलाफ खड़ा हुआ होता है, उसको लग रहा है मैं बहुत बड़ा काम कर रहा हूँ, और वो बातिल का आलयकार बना हुआ होता है, बातिल को फैला रहा होता है, उसको लग रहा होता है कि मैं बहुत बड़े इस्लाह का काम कर रहा हूँ। तो ये अल्लाह ताला से दुआ करके रहनी चाहिए कि अल्लाह ताला हम सबको दिलों और निगाहों की बसीरत अल्लाह ताला अता फरमाए। हाँ, क्योंकि ये मुनाफिकीन पर एक तरह से अल्लाह ताला का अजाब है कि अल्लाह ताला ने उससे विजडम छीन लिया है और वो अब उसके लिए हक और बाकी खलत मलत हो गया है, उनके दरमियान फर्क करने की सलाहियत उसके अंदर नहीं रह गई है। समझ में आया मैं क्या बोल रहा हूँ? बहरहाल तो ये आयत नंबर 11 हो गई। आयत नंबर 12 होगा ना, وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, अब ये आयत नंबर 13 शुरू हो रही है यहाँ से। وإذا قيل لهم, जब इनसे कहा जाता है, टीला में भी वही बात याद रखें कि कौन लोग हैं जो इनसे कहते हैं, अल्लाह ताला भी कहते हैं और अल्लाह के रसूल भी कहते हैं और पहले ईमान भी इनसे कहते हैं। क्या कहते हैं? आमिनू कमा आमन नास, वैसा ईमान लाओ जैसा ईमान लोग लेकर के आए हैं। क्योंकि ये ईमान का दावा तो कर रहे हैं लेकिन जाहिर सी बात है कि इनका ईमान का दावा सिर्फ जबान से है। तो इनसे कहा जाता है जैसा तुम ईमान लाए हो वो ईमान तुम्हारा अल्लाह ताला के यहाँ पे कबूल नहीं है, जैसा दूसरे लोग सहाबा ईमान लेकर के आए वैसा ईमान लेकर के आओ। कालू, तो ये कहते हैं अनुमिनू कमा आमन सुफहा, क्या हम वैसा ईमान लाए सफहा जैसा कि ये बेवकूफ़ ईमान लेकर के हैं। यानी जब इनसे कहा जाता है सहाबा की तरह ईमान लाओ तो ये सहाबा से कहते हैं क्या हम वैसा ईमान लाएंगे जैसा ये बेवकूफ़ ईमान लाएं। अला, जान लो, खबरदार, इन्नहुम हुमुस सफहा, हकीकत में यही लोग बेवकूफ़ हैं, वलाकिन ला यालमून, लेकिन इनको इसका इल्म नहीं है। तो जब इन मुनाफिकीन से कहा जाता है जैसा लोग ईमान लेकर के आए हैं वैसा ईमान लाओ, आलू, तो ये कहते हैं अनुमिनू कमा आमन सुफहा, कि हम वैसा ईमान लाएं जैसा ये सुफहा, ये बेवकूफ़ लोग ईमान लाएं। अला इन्नहुम हुमुस सुफहा वलाकिन ला यालमून, जान लो कि यही लोग बेवकूफ़ हैं, वलाकिन ला यालमून, लेकिन ये जानते नहीं। अब आयत की तफसील देखते हैं। अहले ईमान जो मुनाफिकीन थे उनसे कहा जा रहा था वैसा ईमान लाओ जैसा अन्नास, या अन्नास में अलिफ लाम लगा हुआ है। अलिफ लाम का मतलब होता है कि ये सारे इंसानों की बात नहीं हो रही बल्कि एक जो है एक खुद कुछ खास किस्म के लोगों की बात हो रही है। इसको कहते हैं अलिफ लाम अहद का, अहद का अलिफ लाम, अहद का अलिफ लाम यानी कुछ ऐसे लोग, उसको अरबी में एक लफ्ज कहा जाता है माहूद फिजहन। मैंने शुरू में बताया था कि अलिफ लाम जो है वो बहुत सारे मानों में आता है, उनमें से एक माना होता है अहद का, यानी जो हमारे अरबी के स्टूडेंट हैं वो शायद इसको ज्यादा बेहतर तरीके से समझ सके। मान लीजिए आप क्लास में बैठे हुए, और आपसे कहा गया जा उस्ताजुन, बगैर अलिफ लाम के जा उस्ताजुन, उस्ताज आए, तो अब उस्ताजुन पे क्योंकि अलिफ लाम नहीं लगाया गया तो कोई भी उस्ताद आ सकते हैं। शेख किफायत को भी उस्ताद आप कह सकते हैं, हाफिज इम्तियाज उस्ताद हैं, शेख खलील उस्ताद हैं, सरफराज फैजी उस्ताद हैं। तो जब जा उस्ताद कहा गया एक आम कोई उस्ताद आया, कोई उस्ताद मतलब कोई भी उस्ताद आ सकता है, किसी भी एक उस्ताद के बारे में कह देंगे वो आए। पर मान लीजिए कि आप क्लास में हैं और कहा गया जा अल उस्ताद, तो अलिफ लाम जब लगा दिया गया तो अलिफ लाम का मतलब एक उस्ताद जो आने वाला था, आपके जहन में था कि फला उस्ताद आने वाले और उनका ही पीरियड है, उनकी ही आज क्लास है, और तब आपसे कहा गया जाल उस्ताज, तो जब वो अलिफ लाम लगाया गया तो आपके जहन में जो एक खास उस्ताज थे कि अच्छा आज सनीचर का दिन है, तफसीर की क्लास है, तो शेख सरफराज का भी आने वाले हैं, तो यहाँ अलिफ लाम लगा करके असल में बताया जा रहा है कि वो जो उस्ताज आज आने वाले थे वो आ गए। तो जब अलिफ लाम लगा दिया गया तो इसको कहते हैं अहद का अलिफ लाम, यानी वो चीज जो आपके जहन में पहले से मौजूद है उसका जिक्र किया जा रहा है कि वो उस्ताज जो आने वाले थे वो आ गए। तो जो ये कहा गया आमन नास, कुछ खास लोगों के बारे में कहा जा रहा है कि जैसा वो कुछ लोग हैं जो ईमान लेकर के आए हैं सहाबा, उनकी तरह तुम भी ईमान लाओ। तो ये मुनाफिकीन से
इस बात का मुतालबा किया जा रहा था कि तुम्हारा जो ईमान है वो अल्लाह की बारगाह में काबिल कबूल नहीं है। तुम्हारा ईमान, उसका सबसे बड़ा प्रॉब्लम तो ये कि मुनाफिकीन का जो ईमान है वो जबान का ईमान है, उनके दिल में कुफ्र है और जबान से उन्होंने ईमान का इजहार किया हुआ है। अल्लाह ताला फरमा रहे तुम्हारा ये ईमान अल्लाह ताला के यहाँ काबिल कबूल नहीं है, एक्सेप्टेबल नहीं है। तुम अगर कामयाब होना चाहते हो तो तुमको वैसा ईमान लाना पड़ेगा जैसा ईमान सहाबा लेकर के, आमिनू ईमानन कमा आमरन नास, वैसा ईमान लेकर के आओ जैसा ये सहाबा ईमान लेकर के आए। फिर तुम्हारा ईमान जो है ना वो मफादात से जुड़ा हुआ है तुम्हारे, कि तुमको फायदा दिखता है तो तुम मुसलमानों के साथ हो जाते हो, तुमको खौफ होता है तो तुम मुसलमानों से अलग हो जाते हो। ये जो मफाद परस्ती वाला ईमान है ये अल्लाह के यहाँ पे काबिल कबूल नहीं है। वो कुर्बानी वाला ईमान लाओ जो सहाबा का इस्तकामत वाला ईमान, तुम्हारा ईमान मफाद परस्ती वाला ईमान है और सहाबा का ईमान क्या है, इखलास वाला ईमान, इस्तकामत वाला ईमान, कि वो ईमान के रास्ते पे एक मरतबा चल पड़े, फिर उनको लालच दी जाए, उनको डराया जाए, ना लालच से उनके पास इस्तकामत में कोई तजल्जुल आता है, ना खौफ से वो डर करके ईमान के रास्ते से पीछे हटते हैं। यानी दो ही तरह की वजूहात होते हैं जो बंदे को ईमान के रास्ते से डाइवर्ट करते हैं, या तो किसी की लालच में आकर के वो ईमान का रास्ता छोड़ देता है, या तो किसी के डर से ईमान का रास्ता छोड़ देता है। तो सहाबा को जो ईमान था वो कैसा था, ना उनको लालच ईमान के रास्ते से हटा सकती थी, ना खौफ ईमान के रास्ते से हटा सकता था। तो इन मुनाफिकीन से ये मुतालबा था कि जो तुम्हारा ईमान है इसमें दो बड़े प्रॉब्लम है, एक तो तुम्हारा दिल तुम्हारी जबान के साथ नहीं है, तो दिल को जबान के साथ करो, जैसे जबान से इकरार का दावा कर रहे हो वैसे दिल में भी ईमान पैदा करो। और दूसरा ये मफाद परस्ती वाला ईमान अल्लाह के यहाँ पे काबिल कबूल नहीं, कि हमारा फायदा रहेगा तो हम मुसलमानों के साथ, और अगर नुकसान ग्रेटर हुआ तो मुसलमानों से अलग हो जाएंगे, जंग करनी हुई तो मुसलमानों से अलग है, माले गनीमत ना गए तो हिस्सा लेने के लिए पहुंच गए, ऐसा नहीं चलेगा। मुस्तकिल इस्तकामत के साथ ईमान लेकर के आओ कि नुकसान होगा तो भी मुसलमान है, फायदा होगा तो भी मुसलमान है। ये सहाबा के ईमान में और मुनाफिकीन के ईमान में फर्क था। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि तुम जैसा ईमान लाए हो वैसा ईमान अल्लाह की बारगाह में काबिल कबूल नहीं है। अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारा ईमान तुमको फायदा पहुंचाए तो तुमको वैसा ईमान लाना पड़ेगा जैसा सहाबा ईमान लेकर के, और सहाबा का ईमान क्या था, उनका दिल उनकी जबान दोनों एक साथ थे, वो जबान से ईमान का करार भी करते थे और दिल में भी उनके ईमान था, और उनके ईमान में इस्तकामत थी, ठहराव था, वो डट गए थे ईमान के रास्ते पर। अल्लदीना कालू कैसे है वो, इन्नल्लदीना कालू रब्बुनल्लाह सुमस्तकामू, कि वो लोग जिन्होंने कहा हमारा रब अल्लाह है फिर उस पर डट गए, फिर उनको कोई चीज उस ईमान के रास्ते से नहीं हटा पा रही। मुनाफिकीन का मामला क्या था, जब ईमान की हालत होती थी, जब इत्मीनान की हालत होती थी, अमन की हालत होती थी, तो मुसलमानों के बहुत करीब, और जैसे ही खौफ आया मुसलमानों से बहुत दूर। जब दिखावा करने का मामला होता था, जहां पे दिखावा करना है तब तो खूब बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं, और जहां पे दिखावे के स्कोप नहीं है वहां पर वो गायब है। जैसे नमाज के बारे में आता है कि जो नमाजें दिन में पढ़ी जा रही है उजाले में पढ़ी जा रही है उनमें तो वो दिख रहे हैं मस्जिद के अंदर, क्योंकि उनको अपने आप को नमाजी साबित करना है। जो नमाजें अंधेरे में पढ़ी जा रही है, ईशा की नमाज है, फजर की नमाज है, उसमें कोई देखने नहीं जा रहा कि कौन आए मस्जिद में कौन नहीं आए, वहां गायब है। तो इनका जो ईमान था वो दिखावे का ईमान था, इनका जो ईमान था वो वफाद परस्ती का ईमान था, इनका जो ईमान था वो सिर्फ जबान का ईमान था। तो इनसे कहा जा रहा है ये ईमान अल्लाह के यहाँ पे काबिल कबूल नहीं है, तुम्हारा ईमान वैसा होना चाहिए जैसा सहाबा का ईमान था। तो ये बुनियादी तौर पे तीन फर्क थे सहाबा के ईमान में और मुनाफिकीन के ईमान में, बुनियादी तौर पे ये तीन फर्क था। पहला फर्क क्या कि सहाबा जो है वो इखलास के साथ जो जबान से बोलते थे वही उनके दिल के अंदर था, मुनाफिकीन जबान पे कुछ और दिल के अंदर कुफ्र। सहाबा का ईमान इस्तकामत वाला ईमान था, वो मुश्किल हालात हों या आसान हालात हो हर हालत में वो ईमान पर डटे रहते थे। मुनाफिकीन का ईमान मफाद परस्ती वाला ईमान था, जब फायदा होता था तो खुद को मुसलमान जाहिर करते और जब फायदा नहीं दिखाई देता तो मुसलमानों से अलग हो जाते। सहाबा का ईमान अल्लाह के लिए था, उसमें इखलास था, और मुनाफिकीन का ईमान लोगों के लिए था, उसमें रियाकारी थी। तो ये सहाबा के ईमान में और मोमिनीन के ईमान में फर्क था। अल्लाह ने मुनाफिकीन से कहा तुम्हारा ईमान अल्लाह की बारगाह में कबूल नहीं है, आमिनू कमा आमनन्नास, वैसा ईमान लाओ जैसा सहाबा ईमान। अच्छा, इस आयत से हमको सहाबा का मकाम और मर्तबा भी पता चलता है कि सहाबा महज कोई इस्लाम की नस्ल नहीं है, ये कोई इत्तेफाक से ऐसा नहीं हुआ कि कुछ लोग जो है वो इत्तेफाक से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में पैदा हो गए इस वजह से सहाबी कहलाए।
ये बाकायदा ईमान का मेयार सहाबा है। अल्लाह ताला ने ईमान का मेयार सिर्फ मुनाफिकीन के लिए नहीं, कयामत तक आने वाले हर बंदे के लिए ईमान कौन सा मेयार है? सहाबा का ईमान, यानी आइडियल ईमान, आइडियल उम्मती। यानी एक तो है कि अल्लाह के नबी सल्लम हम सारे मुसलमानों के लिए नबी होने के सिर्फ आइडियल है, लेकिन एक उम्मती कैसा होना चाहिए, एक मोमिन कैसा होना चाहिए, एक आइडियल उम्मती कैसा होना चाहिए? अल्लाह ताला ने कयामत तक के लोगों के लिए सहाबा को एक आइडियल मोमिन की हैसियत से उनको एक इस्टेब्लिश कर दिया, उनको तय कर दिया है कि कामिल ईमान वाले लोग कैसे होते हैं, जैसे सहाबा। कयामत तक किसी इंसान को अगर अपने ईमान को नापना हो तो ईमान को नापने के लिए ईमान की पैमाइश का, ईमान के खुलूस का, ईमान की असलियत का जो एक पैमान अल्लाह ताला ने दिया है वो सहाबा का ईमान। यानी अगर आपको देखना हो कि ओरिजिनल ईमान कौन सा है तो आपको सहाबा का ईमान दिखाई देगा। सहाबा का ईमान ओरिजिनल ईमान है, ओरिजिनलिटी की एक मिसाल सहाबा का ईमान है। वो कयामत तक के लिए ताला तय करती है कि कयामत तक अगर आदमी को अपने ईमान को नापना है कि मेरा ईमान ओरिजिनल है कि नहीं ओरिजिनल है, तो उसके लिए क्राइटेरिया अल्लाह ताला ने सहाबा के ईमान को बना दिया कि तुम अपने ईमान का मुआजना सहाबा के ईमान से कर लो। अगर तुम्हारा ईमान सहाबा के ईमान की तरह है तब तो ये ईमान काबिले कबूल है, और अगर तुम्हारा ईमान सहाबा के ईमान के जैसा नहीं है फिर अल्लाह ताला की बारगाह में ये ईमान काबिले कबूल नहीं, रिजेक्ट है। तो ये कितनी बड़ी मिसाल है, अल्लाह ने यहीं पर नहीं सूरह बकरा में आगे भी अल्लाह फरमाते हैं इन आमनु बिमिस्ली मा आमनतुम बिही फकद इहतदू। अल्लाह ने फरमाया फिन आमनु बिमिस्ली मा आमनतुम बिही, अगर ये वैसा ईमान लाए जैसा कि तुम ईमान लाए हो, ये सहाबा से कहा जा रहा है, फकद इहतदू तो ये हिदायत पर है। यहाँ पर भी अल्लाह ताला ने सहाबा के ईमान को सारी दुनिया के लोगों के लिए मेयार बना दिया कि अगर कोई चाहता है, कोई ये चाहता है कि हिदायत पर आ जाए तो हिदायत का मेयार सहाबा के नाम है, अगर सहाबा की तरह उसका ईमान है तो वो हिदायत पर। इसी तरह से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी हिदायत का मेयार सहाबा को करार दिया है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मशहूर हदीस अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, उम्मत 73 फिरकों में तकसीम होगी, सिर्फ एक फिरका जो है वो निजात पाएगा, जन्नत में जाएगा, बाकी सारे के सारे फिरके जहन्नम में जाएंगे। तो अल्लाह के नबी से पूछा गया कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो हिदायत पर निजात पे पाने वाला फिरका कौन सा है? तो अल्लाह के नबी फरमाया मा अना अलैहि व असहाबी, वो फिरका वो जमात जिस पर मैं हूँ और मेरे सहाबा हैं। तो अल्लाह के नबी सल्लम ने भी कयामत तक के लिए सहाबा के ईमान को, उनकी इताअत को, उनकी तस्लीम को मेयार करार दिया है। तो इससे सहाबा की अजमत भी पता चली। तो जब इनसे कहा जाता है अनुमन तो कि ईमान लाओ वैसा जैसा सहाबा ईमान लाए, तो ये क्या कहते हैं? अनुमन कमा आमन सुफहा, कि क्या हम वैसा ईमान लेकर के आए जैसा ये सुफहा ईमान लाए? सफहा, सफहा असल में सफ का मतलब होता है हल्कापन, आमतौर पर जिस्म के हल्कापन को सफ कहा जाता है, लेकिन फिर बाद में ये लफ्ज जो है सफीह का लफ्ज ये अक्ल के हल्केपन के लिए इस्तेमाल होने लगा। तो सफहा का मतलब होता है जिसके अक्ल में हल्कापन हो, अक्ल उसकी मजबूत ना हो। तो ऐसे आदमी को जो जिसकी अक्ल कमजोर हो, जिसको हम आमतौर पर अपनी उर्दू जबान में बेवकूफ कहते हैं, कम अक्ल कहते हैं, तो ये कहते हैं सहाबा पर तान करते हुए अनुमिनु कमा आमन सुफहा, क्या हम वैसा ईमान लाए जैसे ये सुफहा ईमान लेकर के आए हैं, ये बेवकूफ लोग जैसा ईमान ले आए हैं, ये कम अक्ल लोग जैसा ईमान लेकर के आए, क्या हम वैसा ईमान लेकर के आए? तो ये सहाबे के नाम पर तंज कर रहे हैं कि ये जो ईमान लेकर के हैं इनके हिसाब से ये सहाबा जो ईमान की हिफाजत के लिए अपनी जान भी कुर्बान कर रहे हैं, अपना माल भी कुर्बान कर रहे हैं, ये मुहाजिरीन को देखने की अपना घर बार छोड़ करके आ गए, ये ऐसे ईमान के दीवाने हैं कि इनको ना अपने बाल बच्चों की फिक्र है ना अपने जान और माल की फिक्र है। तो ये क्योंकि मफाद परस्त है ना ये मुनाफिकीन, इनको तो सिर्फ अपना फायदा दिखाई देता था, तो इनको ये लगता था कि ईमान के लिए इतनी बड़ी बड़ी कुर्बानियां दे देना, अपना घर छोड़ देना, अपना मुल्क छोड़ देना, अपना कबीला छोड़ देना, अपने माल से दस्तबरदार हो जाना और अपने मनासिब छोड़ देना, अपने ओहदे छोड़ देना, हत्ता कि अपनी जान तक अल्लाह के रास्ते में कुर्बान कर देना, उनको लगता था ये तो बड़ा इस तरह की कुर्बानियां देना तो बेवकूफों का काम है, ये ईमान इतनी बड़ी चीज बन जाए कि उसके लिए हम सब कुछ अपना कुर्बान करते चले जाए। तो बोलते थे हम ऐसा ईमान नहीं लाएंगे इन बेवकूफों की तरह,
कि अब ईमान की हिफाजत के लिए अपना जानो माल कुर्बान करें, अपनी इज्जतें और अपनी आबरू लुटा दें। नहीं, हम ये नहीं कर सकते, ये बेवकूफ़ लोग हैं, ये जिस तरह का ईमान नहीं, बेवकूफ़ी है, ये होशियारी नहीं है, ये अकलमंदी नहीं है। तो ये अपने जाम में इनको लगता था हम बड़े होशियार हैं, हम जो है वो मुसलमानों से भी फायदा उठाते हैं और जब हमको जरूरत होती है तो काफिरों से भी साठ गांठ है, उनसे भी फायदा उठाते हैं। उनको लगता था हम जिसको हमारे मुंबई वाले डेढ़ श्याने हाँ कि यहाँ से भी फायदा उठा रहे हैं, यहाँ से भी फायदा उठा रहे हैं, तो हम तो बड़े जहीन हैं। और ये बेवकूफ़ लोग ये ईमान के लिए अपना घर बार छोड़ के आ गए, और ये अंसार इन्होंने ईमान के रिश्ते को इतना बड़ा बना दिया कि अपना जान माल कुर्बान कर रहे हैं अपने भाइयों के लिए, अपना घर बांट बांट करके दे रहे हैं, अपना कारोबार बांट बांट करके दे रहे हैं, अपना माल इनके ऊपर खर्चा कर रहे हैं, अजनबियों के ऊपर जो ना इनके कबीले के इनके खानदान के। इनको लगता था इस तरह का ईमान बेवकूफ़ी है, ईमान के लिए दीन के लिए अपनी दुनिया कुर्बान कर देना, अपनी जरूरियात कुर्बान कर देना, उनको लगता था ये बेवकूफ़ी है। तो कहते थे कि हम वैसा ईमान लाए जैसा ये सुफहा ईमान लेकर के आए। तो वो ये जो इस्तेफहाम है ना, सवाल है, इसको कहते हैं इस्तेफहाम लिल इनकारी व तहकीर, कि ऐसा इस्तेफहाम, इस्तेफहाम मतलब सवाल करना, ये पूछ रहे हैं ना अनुक मीनू क्या हम वैसा ईमान लाए, क्या ये सवाल इसलिए कर रहे हैं ताकि इनको जवाब दिया जाए, मालूम करना है। ये मालूम करने के लिए सवाल नहीं कर रहे, ये इनकार करने के लिए सवाल कर रहे हैं। इसको क्या कहते हैं, इस्तेफहाम इनकारी उर्दू में कहते हैं, इनकार करने के लिए सवाल करना, ये तहकीर के लिए सवाल, किसी को हकीर साबित करने के लिए सवाल करना। ये एक सवाल होता है ना जो आप इल्म हासिल करने के लिए करते हैं, कि मैं जैसे मान लीजिए आपको खाना दिया गया तो आप बोलेंगे क्या मुझे ये खाना है, ये एक सवाल है, आप सामने वाले से उसका जवाब चाहते हैं। और एक इस्तेफाम होता है सवाल करना इनकार करने के लिए, मसलन कोई खाना आपको दिया गया आपको नहीं पसंद तो बोले मैं ये खाऊंगा, तो आप सवाल करें क्या मैं ये खाऊंगा, लेकिन यहाँ सवाल का मकसद जवाब हासिल करना नहीं, सवाल का मकसद इनकार करना है कि मैं इस सवाल के जरिए से इसके खाने का इनकार करता हूं कि मैं ये नहीं खाऊंगा। तो इस्तेफहाम इनकारी जो है वो डायरेक्ट इंसान इनकार से ज्यादा ताकतवर होता है। ये बोल देना कि मैं नहीं खाऊंगा, ये उतना इसके अंदर शिद्दत नहीं है, क्या मैं ये खाऊंगा इसके अंदर ज्यादा शिद्दत है। तो वो जो अनुमिनो एक होता कि हम ईमान नहीं लाएंगे इन बेवकूफों की तरह, ये एक इनकार होता, लेकिन जब इस्तेफहाम के जरिए से इनकार किया गया, ये उसूल है, इसको याद रखेंगे ना, तो कुरान मजीद में इस तरह की बहुत सारी आयतें हैं कि उसमें ये उसको अप्लाई कर सकते हैं कि इनकार जब इस्तेफहाम के जरिए से किया जाए, इस्तेफहाम समझ रहे, इस्तेफहाम का मतलब होता है सवाल करना, इस्तेफहाम का मतलब होता है सवाल करना। तो एक होता है डायरेक्ट इनकार कर देना, एक होता है सवाल करने के जरिए से इनकार करना। डायरेक्ट इनकार में वो शिद्दत नहीं होती जो सवाल के जरिए से इनकार करने में शिद्दत होती। जैसे मैंने बोला ना कि आपको जो है वो कोई कपड़ा दिया गया तो आप कहें कि मैं ये नहीं पहनूंगा, नहीं पसंद है मुझको, ये भी इनकार है। और एक इनकार का तरीका है क्या मैं ये पहनूंगा, अब ये जो इनकार कर रहे हैं आप सवाल के जरिए से, इस इनकार में शिद्दत है, आप शिद्दत से इनकार करने की नहीं मैं ये कपड़ा नहीं पहन सकता। क्या एक होता है कि मैं ये खाना नहीं खाऊंगा तो क्या मैं ये खाना खाऊंगा, इसमें क्या होगी, शिद्दत आ गई। तो ये जो ये नहीं कह रहे कि हम ईमान ला नुमिनु कमा आमन सुफा, अगर ये कह देते ला नुमिनु कमा आमन सुफा तो इनकार में वो शिद्दत पैदा नहीं होती, ये शिद्दत के साथ इनकार कर रहे हैं। नुमिनु कमा आमन सुफा, कि हम इनकी तरह ईमान लाए जैसे ये बेवकूफ ईमान लेकर के आए, अपना जान माल सब ईमान के लिए कुर्बान किए जा रहे हैं। तो इनके इनकार में शिद्दत भी है, इनकार में भी शिद्दत है और तहकीर है, साहब इकराम को सुफा कह करके उनकी बेइज्जती की जा रही है, उनपे उनका यानी उनकी इज्जत पर और उनके अक्ल पर उनकी दानिश पर एक सवाल खड़ा किया जा रहा है कि तो बेवकूफ लोग हैं, इनकी तरह हमको ईमान नहीं लेकर के आना है। तो ये इस्तेफहाम ले इनकारी व तहकीर इसको कहा गया है कि ये इस्तेफहाम है जो इनकार और तहकीर के लिए, कि एक तो इनकार भी कर रहे हैं और वो शिद्दत से इनकार कर रहे हैं और फिर तहकीर भी कर रहे हैं कि ये तो बेवकूफ लोग हैं, इनकी तरह हमको ईमान नहीं लेकर के आना है। तो सफी का लफ्ज कुरान मजीद में जो है वो दुनियावी बेअकलों के लिए भी इस्तेमाल हुआ है, उखरवी बेअकलों के लिए भी इस्तेमाल हुआ है, उस तरफ मैं नहीं जाता हूँ। फरमा तो ये मुनाफिकीन जो है वो सहाबा को क्यों बेवकूफ कहते थे, मैंने बताया ना कि मुनाफिकीन इसलिए बेवकूफ कहते थे कि उनको वो खुद मफाद परस्त थे, तो उनको लगता था कि ईमान और दीन के लिए अपने फायदों को कुर्बान कर देना बेवकूफी है। और साहबा ने तो यही किया था, महाजरीन अपना सब कुछ छोड़ छाड़ करके अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आ गए थे, और अंसार ने जो कुछ था वो महाजरीन पर लुटा दिया था। तो इनको लगता था ये बहुत बड़ी बेवकूफ़ी है कि अपनी जरूरतें कुर्बान कर दी जाए एक आला मकसद के हुसूल के लिए। साहबा की नज़र में मकासिद आला मकासिद थे कि जन्नत जाना है, इस्लाम की दावत को आगे बढ़ाना है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुर्बत हासिल करनी है,
तो वो जो आला मकसद थे उसके लिए उन्होंने अपनी जरूरतों को कुर्बान कर दिया, और जो मुनाफिकीन थे इनको अपनी जरूरतें भर महदूद थी, इनकी नजर मकासिद पर नहीं थी। तो इनको लगता था इतने आला मकसद का सोच करके और ये जो हमारी जरूरतें हैं माल जान और हमारी इज्जत आबरू इसको खतरे में डालना, उनको लगता था कि ये बेवकूफी है। अल्लाह ने फरमाया अल्लाह इन्नहुम हुमुस्सुफहा, यहाँ पर भी आप देखिए इतनी ताकीद है, जैसे हमने उसमें देखा था अल्लाह इन्नहुम हुमुल मुफ्सिदून, यहाँ फरमाया अल्लाह जान लो समझ जाओ गौर से सुनो खबरदार इन्नहुम हुमुल मुफ्सिदून, इन्नहुम हुमुस्सुफहा, हकीकत में तो यही लोग हैं जो हकीकत में बेवकूफ हैं। ये सहाबा को बेवकूफ कह रहे हैं, ये खुद हकीकत में बेवकूफ हैं। इनको लगता है कि अगर ये आज इस्लाम की दावत को और इस्लाम के अलम को बुलंद करने के लिए अपना जान और माल कुर्बान कर देंगे तो ये बेवकूफी है। ये नहीं समझ रहे कि अगर थोड़ी सी दुनिया कुर्बान करके जो कि बहुत मुख्तसर सी है अगर अपनी आखिरत संवर जाए, थोड़ा सा अपनी जान और माल को खतरे में डाल करके अगर जन्नत में अल्लाह के नबी की रिफाकत मिल जाए, अल्लाह ताला को अगर खुश करने के लिए दुनिया में कुछ तकलीफें बर्दाश्त कर ली जाए, ये बहुत सस्ता सौदा है। आज अगर आप अल्लाह के रास्ते में कुछ दे दें, अपनी जान की कुर्बानी दे दें, अपने माल की कुर्बानी दे दें, अपने वक्त की कुर्बानी दे दें, अपनी सलाहियतों की कुर्बानी दे दें, इस थोड़ी सी कुर्बानी के बदले में अगर हमारा रब हमसे राजी हो जाए तो ये बहुत सस्ती कीमत है जन्नत की। अगर आज ये सहाबा जन्नत हासिल करने के लिए इन्होंने अपना कबीला छोड़ा, अपना घर छोड़ा, अपना वतन छोड़ा, ये हिजरत करके आ रहे हैं, और ये अंसार अपने रब की खुशनुदी हासिल करने के लिए अपने जान और माल को लुटा रहे हैं इन मुहाजिरीन पर, ये अगर आज कुछ थोड़ा बहुत जान और माल ताकत और सलाहियत और वक्त कुर्बान करके अपने रब को राजी कर ले जाए तो बहुत सस्ता सौदा है। ये बहुत सस्ता सौदा है। ये असल में अकलमंद ये सहाबा है, इनको पता है कि ये थोड़ी सी कुर्बानी जन्नत की अजमत के मुकाबले में कुछ भी नहीं है। अगर ये चीजें कुर्बान करके जन्नत मिल जाए तो फिर जन्नत बहुत सस्ते में मिल रही है सबको। तो हकीकत में तो असली सौदा ये लोग अच्छा कर रहे हैं। ये मुनाफिकीन में वकूफ है कि ये अपनी दुनिया के थोड़े से मफाद के लिए अपनी आखिरत तबाह कर रहे हैं। इनको क्या मिल जाने वाले नहीं, आप सोचिए ये मुनाफिकीन जो है ये कामयाब लोग थे, दुनिया में इनको कामयाबी मिली, ना दुनिया में ये कामयाब हुए ना आखिरत में कामयाब हुए। दुनिया में भी इनके लिए जिल्लत थी, आखिरकार अल्लाह ताला ने अपने रसूल को सरबुलंदी और फतेह अता फरमाई और इस्लाम का अलम पूरे अरब में फिर अरब के बाहर भी बुलंद हुआ। तो अल्लाह ताला ने दुनिया में भी फतह नुसरत दी और आखिरत में तो वलिल्लाहिल इज्जत वलिरसूलिही वलिलमुमिनीन, इज्जत अल्लाह के लिए, इज्जत रसूल के लिए, इज्जत ईमान वालों के लिए। ये मुनाफिकीन को लगता था हम इज्जत वाले हैं, ये जलील है, ये दुनिया में भी जलील हुए आखिरत में भी जलील होंगे। अब्दुल्लाह इब्ने उबई इसको लगता था कि मैं जो है वो बहुत मैं बहुत इज्जत वाला हूँ और मेरा बड़ा मकाम होगा। उसने दुनिया की थोड़ी सी बादशाहत के लिए, दुनिया के थोड़ी सी मफादात के लिए अल्लाह के रसूल का साथ नहीं दिया। अगर ये अल्लाह के रसूल का साथ देता तो आज इसके नाम के आगे हम भी रजी अल्लाह तआला अन्हु कह रहे हो। यानी इसने कितना बड़ा नुकसान अपना कर लिया। आखिरत में जो नुकसान है वो तो है ही, दुनिया में भी इसका कोई फायदा नहीं हुआ। और सहाबे किराम की कुर्बानियां दुनिया में भी रंग लाई, अल्लाह ताला ने इनको फतह नुसरत से नवाजा, अल्लाह ताला ने दुनिया की कुशादियों के दरवाजे इन पर खोल दिए, इन्होंने अरबों अजम को फतेह किया और आखिरत में तो अल्लाह ताला ने इनका बड़ा मकाम रखा है। तो बेवकूफ तो ये लोग हैं जो दुनिया छोटी सी दुनिया की सामने आखिरत की हैसियत थी, मतलब आखिरत के सामने दुनिया की हैसियत थी। अल्लाह ने फरमाया मत दुनिया फिल आखिरत इल्ला, कहते हैं जैसे कि आखिरत के मुकाबले में दुनिया ऐसे ही है जैसे तुम में से कोई आदमी अपनी उंगली किसी समंदर में डाले, दरिया में डाले और उंगली निकाल ले। दरिया में उंगली डाल करके निकालेगा तो दरिया का कितना पानी जाएगा, दो चार बूंद पानी और पूरा दरिया। आखिरत जो है वो पूरा दरिया है, उसके मुकाबले में दुनिया दो चार बूंद पानी है। इन दो चार बूंद पानियों के लिए पूरे दरिया को अपने नुकसान पहुंचा देना, पूरे दरिया से खैर के महरूम हो जाना, कितनी बड़ी महरूमी है। इसलिए मुनाफिक से बड़ा बदअकल, मुनाफिक से बड़ा बेवकूफ, मुनाफिक से बड़ा बददिमाग और कम अकल इंसान कोई नहीं है। लेकिन ये इसी जाम में है कि हम तो बहुत जहीन है, हम तो इनसे भी फायदा उठा रहे हैं, तो इनसे भी फायदा उठा रहे हैं। और वो ये सोच रहे हैं कि सहाबा जो है वो बेवकूफ है, कि थोड़े से अपने ईमान के लिए और थोड़े से दीन के लिए जो है वो अपनी दुनिया कुर्बान किए जा रहे हैं। फरमाया अल्लाह इन्नहुम मुस्सुफहा, हकीकत में सुफहा, हकीकत में बेवकूफ तो ये लोग खुद हैं लेकिन इनको इसका शोर नहीं है।
तो एक तो ताकीद की गई, जैसे अल्लाह, मैंने कहा कि जैसे इससे पहले उनको मुफसिद कहने में बहुत ताकीद की गई, यहाँ पर भी उनको बेवकूफ कहने में बहुत ताकीद की गई, अल्लाह के जरिए से ताकीद लाई गई, फिर इन्ना ताकीद के लिए लाया गया, फिर हुम की जमीर मुनफसिल लाई गई, फिर अलिफ लाम के जरिए से भी ताकीद की गई। तो एक दो तीन चार ताकीद के लिए चार चीजें लाई गई हैं, अल्लाह, फिर इन्ना, फिर हुम, फिर अलिफ लाम। इन चार चीजों के जरिए से ताकीद करके बताया गया कि हकीकत में जिसको बेवकूफ कहते हैं वो तो ये खुद मुनाफिकीन है, लेकिन इनको इसका पता नहीं है। अच्छा, इससे एक सहाबा की अजमत भी समझ में आती है कि सहाबा का बदला अल्लाह ताला ने लिया, जिसने सहाबी को बेवकूफ कहा अल्लाह ताला ने सहाबा की तरफ से इनको बेवकूफ कहा। सोचिए सहाबा का मकाम कितना बुलंद है कि अल्लाह ताला इस बात को पसंद नहीं करता कि अल्लाह के नबी सल्लम के सहाबा के खिलाफ कोई जबान दराजी करे, किसी की जबान से सहाबा की इज्जत पर दाग लगे, अल्लाह ताला इसको कबूल नहीं करता। तो सहाबा का दिफा अल्लाह ताला ने किया कि मेरे नबी के सहाबा को जो बेवकूफ बोले वो खुद बेवकूफ है। इससे सहाबा का मकाम समझना है कि अल्लाह ताला सहाबा की तरफ से बदला लेने वाले, अल्लाह ताला को ये बात पसंद नहीं कि अल्लाह के नबी के सहाबी के खिलाफ कोई जबान दराजी करे। इसलिए हमारे दौर में भी हमको बहुत डरना चाहिए इस बात से कि हमारी जबान से कोई एक लफ्ज भी किसी सहाबी के खिलाफ निकले। ये हमारे दौर में जो बहुत सारे फितने फैले हैं उनमें से एक बहुत बड़ा फितना सहाबा को हल्का जानने का फितना है। सहाबा को एक सिर्फ ये समझना कि ये आम इंसानों की तरह माज एक इंसान थे और हर दौर के मुसलमानों की तरह बस मुसलमानों का एक दौर था, नहीं, सहाबा अल्लाह ताला के चुनिंदा लोग थे, चुने हुए लोग। ये ऐसा इत्तेफाक नहीं था कि बस कुछ लोग अल्लाह के नबी के जमाने में इत्तेफाक से पैदा हो गए थे और इत्तेफाक से वो ईमान ले आए थे इसलिए सहाबी कहलाए। अल्लाह ने सारी इंसानियत में से चुन चुन करके जो सबसे पाकीज़ा नफ्स के लोग थे उनको अपने नबी का सहाबी बनाया था। बहुत मशहूर हदीस है उसमें कि गालिबन अब्दुल्लाह इब्ने मसूद से, इब्ने मसूद से गालिबन मरवी है कि अल्लाह ताला ने पहले लोगों के दिलों को देखा तो सबसे पाकीज़ा दिल जिसका था मोहम्मद सल्लम का उनको अपना नबी बना दिया, फिर उसके बाद जब लोगों के दिलों को देखा तो जो सबसे पाकीज़ा दिल वाले थे उनको अपने नबी का साथी बना दिया। तो सारे इंसानों में चुन करके जो सबसे आला किरदार के, सबसे पाकीज़ा नफ्स के, सबसे साफ दिल जो लोग थे उनको नबी का साथी बनाया गया। ये महासीन की सारे मुसलमानों की बहुत सारी नस्लें हैं तो उन नस्लों में से एक नस्ल सहाबा की नस्ल थी। सहाबा ईमान का मेयार है, सहाबा एक आइडियल उम्मती है, सहाबा का मुआशरा मुसलमानों का एक आइडियल मुआशरा है और सहाबा अल्लाह ताला के महबूब हैं जिनके दिलों को अल्लाह ताला ने पाक किया, ईमान की मोहब्बत उनके दिलों के अंदर डाल दी। कैसे है, वलाकिन अल्लाह हब्बबा इलैकुमुल ईमाना वज़य्यनहु फी कुलूबिकुम वकर्रहा इलैकुमुल कुफ्रा वल फुसूक वल इस्यान उलाइकल्लज़ीना इम्तहनल्लाहु कुलूबहुम लित्तक्वा। ये वो लोग थे जिनके दिल को तकवा के लिए अल्लाह ने आजमाया, इनका इम्तिहान लिया तकवे के लिए और फिर इनके दिल में अल्लाह ने ईमान की मोहब्बत डाल दी और अल्लाह ताला ने इनके दिल को पाक कर दिया। इनके दिलों में कर रहा इलैकुमुल कुफ्र वल फुसूक वल इस्यान, कुफ्र को, नाफरमानी को और गुनाह को नापसंदीदा बना दिया अल्लाह ताला ने इनके दिलों के लिए। ये छोटे छोटा मोटा तबका नहीं है, इसलिए बहुत इस बात से डरना चाहिए कि किसी छोटे से सहाबी के बारे में भी हमारी जबान से कोई गलत कलिमा निकले। ला तसुब्बु असहाबी, मेरे सहाबा को बुरा भला मत कहो, अल्लाह के नबी सल्लम की ताकीद है कि मेरे सहाबा को बुरा भला। अच्छा, इस आयत से एक बात हमको ये भी पता चलती है कि सहाबा का दिफा करना ये बहुत बाबरकत काम है। देखिए, सहाबा को मुनाफिकीन ने बुरा भला कहा, उनका बदला लेने के लिए अल्लाह ताला की आयतें नाज़िल हुई। अल्लाह अपने नबी के सहाबा का बदला लेने के लिए खड़ा हो गया, मतलब अल्लाह ताला ने आयतें नाज़िल फरमाई अपने नबी के सहाबा के खिलाफ बुरा भला करने वाले को। तो सहाबा का दिफा करना, उनकी इज्जतों का दिफा करना, और कोई अगर अपनी जबान और कलम से किसी सहाबी को बुरा भला कह रहा है तो उसके खिलाफ खड़ा हो जाना, ये बहुत बरकत वाला काम है क्योंकि अल्लाह ताला की सुन्नत है। ये काम अल्लाह ने किया, ये काम अल्लाह के रसूल ने किया, ये काम अहले ईमान को करना चाहिए कि कोई किसी सहाबी के बारे में अपनी जबान या कलम से कोई एक बात निकालता है अहले ईमान को जमा होकर के उसका मुकाबला करना चाहिए। और अल्हम्दुलिल्लाह अहले इल्म करते हैं, उलमा करते हैं। आज के दौर में एक तरफ हम ये देख रहे हैं कि सहाबा के खिलाफ अपने बुग्ज के इजहार के फितने भी उठ रहे हैं तो दूसरी तरफ एक एक सहाबी के दिफा के लिए अहले इल्म उलमा अपना कलम हथियार बना करके उनके खिलाफ खड़े हुए। तो सहाबा का दिफा करना, उनके डिफेंस में खड़े हो जाना
और सहाबा को बुरा भला कहने वालों से मुकाबला करना ये बहुत बरकत का काम है, ये अल्लाह ताला की सुन्नत है, ये काम अल्लाह ताला ने किया है। कि मुनाफिकीन ने जब सहाबा को बुरा भला कहा तो अल्लाह ताला ने मुनाफिकीन को सहाबा की तरफ से जवाब दिया। तो सहाबा की इज्जत पर हमला करने वाले को जवाब देना, सहाबा की मुखालफत करने वालों का रद्द करना, ये अल्लाह ताला की सुन्नत है और अहले ईमान की सुन्नत है, ये बहुत बाबरकत काम है। अच्छा, इस आयत से हमको एक बात ये भी पता चलती है कि दीन के रास्ते में जब आप निकलते हैं दावत देने के लिए तो जो आपको बहुत सारी अजियतें आती हैं उनमें से एक परेशानी आपको ये भी आती है कि आपको जबानी अजियतें दी जाती हैं, आपको अलग अलग तरह के ऐसे लेबल दिए जाते हैं जिनको सुन करके आपको तकलीफ हो, जबानी अजियतें पहुंचाए। जैसे कुरान की कायद भी वाला तस्मउन मिन अल्लज़ीना उतुल किताब अज़न कसीरा, इस तरह की आयत है सूरह आले इमरान की आयत नंबर 186। लतुब्लवुन्न फी अम्वालिकुम व अनफुसिकुम व लतस्मउन्न मिनल लदीना उतुल किताब मिन क़ब्लिकुम व मिनल लदीना अशरकु अज़न कसीरा, कि अनकरीब तुमको आजमाया जाएगा तुम्हारे मालों में। सूरह आले इमरान आयत नंबर 186, कि अनकरीब तुमको आजमाया जाएगा तुम्हारे माल में और तुम्हारी जानों में। फल तस्मउन्न, और तुम जरूर बसरूर सुनोगे। मिनल लदीन उतुल किताब मिन क़ब्लिकुम, तुमसे पहले जो अहले किताब गुजरे हैं उनसे भी। व मिनल लदीन अशरकू, और जो मुशरिकीन हैं शिर्क करने वाले उनसे भी। अज़न कसीरा, तकलीफ दा बातें। तो अहले हक के खिलाफ अहले बातिल जो बहुत सारी साजिशें करते हैं उनमें से एक साजिश ये होती है कि इनको बुरी बुरी बातें कह करके तकलीफ पहुंचाओ, तकलीफ पहुंचाओ इनको। अब सोचिए सहाबे किराम जब उनको बेवकूफ कहा गया कि उनको तकलीफ नहीं होगी, ये जो इस तरह की लेबलिंग करते हैं अहले ईमान के खिलाफ अहले हक के खिलाफ, तो तकलीफ होती है। ये अहले बातिल का एक शेवा ये भी रहा है कि अहले हक को बुरे बुरे अलकाब दो, तकलीफ दह लकब उनको दो, ऐसी लकब उनको दो जिससे उनको तकलीफ हो, परेशानी हो। तो अल्लाह ताला ने फरमाया वला तस्मउन मिन अल्लज़ीना, तुम जरूर बजरूर अहले किताब से भी और मुशरिकों से भी ऐसी बातें सुनोगी जो तकलीफ दा होंगी। व इन तस्बिरु व तत्तकु फ इन ज़ालिका मिन अज़्म अल-उमूर, तो तुम अगर सब्र करो और तकवा इख्तियार करो तो ये बड़े हौसले वाली चीज है, बड़े अज़्म वाली चीज है। तो ये जबानी अज़ियतें भी आती हैं, यानी आप ईमान के रास्ते में देखिए जब आप हक पर आते हैं तो आपको अलग अलग तरह के नाम दिए जाते हैं अहले हक को अहले बातिल की तरफ से। कभी जो है हमारे यहाँ तो बहुत सारे नाम है, हाँ कोई जो है वहाबड़ा कहता है, कोई तौहीद वालों को जो है वो 24 नंबर कहता है, कौन कौन से नंबर कहते हैं, अहले हदीसों को कैसे कैसे नाम दिए जाते हैं, कोई अहले खबीस बोलता है, कोई क्या क्या बोलता है। तो ये कोई आज की नई इजाद नहीं है, हर जमाने में ये हुआ है, हत्ता कि सिर्फ अहले ईमान के साथ नहीं, ये तो रसूलों के साथ भी ये मामला हुआ ना। अल्लाह के नबी असलम को मजनू कहा गया, अल्लाह के नबी को साहिर कहा गया, अल्लाह के नबी को काहिन कहा गया, अम्बिया को झूठा तक्के कहा गया, उन पर धोखेबाज होने की तोहमतें लगाई गई। तो ये जबानी अजियतें आती हैं। अगर कोई तकलीफ दा बात किसी अहले बातिल की तरफ से आप सुने तो आप ये समझ लें, ये सोच करके सब्र करें कि ये तकलीफें तो हर जमाने में अहले हक को झेलनी पड़ी है। हर जमाने में अहले हक के खिलाफ इस तरह से जिसको हम कह सकते हैं एक निगेटिव प्रोजेक्टिंग उनकी, ये एक निगेटिव लेबलिंग उनके साथ की गई है, उनको बुरे बुरे अलकाब से याद किया गया, ये हर जमाने में मुसलमानों के साथ ये होता रहा है। तो इस पर सब्र करना पड़ता है, दावत के रास्ते में इस तरह की तकलीफें आती हैं उन पर सब्र करना पड़ता है, एक चीज ये भी बहुत है। अच्छा, ये जो टर्मिनोलॉजीज की जंग होती है ना, इसका भी ये देखिए, यानी एक इसको जो हम कह सकते हैं ना कि एक निगेटिव मार्केटिंग, यानी अहले बातिल का खुद को कोई बहुत मुसले बना करके और समझदार और अकलमंद बना करके पेश करना, और अहले हक को दबाने के लिए उनकी एक मनफी एडवर्टाइजमेंट करना, एक मनफी उनको एक उनका जो इनकी इमेज खराब करना, ज्यादा मुनासिब लफ्ज ये कि उनको एक निगेटिव इमेज उनकी बनाना लोगों के जहन में, ये कोशिश हर जमाने में अहले बातिल की रही। सहाबा की इमेज बिगाड़ने की कोशिश की गई ना उनको बेवकूफ कह करके, ताकि कोई उनके रास्ते पर ना चले, तो कहा कि बेवकूफ लोग इनके पीछे मत चलो, ये इनके इनके तरह ईमान मत लेकर के आओ। वो हर जमाने में होता है। आप देखिए हमारे जमाने में जो दीन पर चलने वाले लोग हैं उनके लिए किस तरह के अल्फाज इस्तेमाल किए जाते हैं, उनकी भी एक निगेटिव इमेज बनाने की कोशिश की जाती है जो दीन पर चलने वाले लोग हैं। मैं कितने सारे लोग जो है वो बच्चों को मैं देखता हूँ दाढ़ी रख ली जवानी के मरहले में, अब घर वाले उनको ताना देते मुल्ला जी बन गए,
एक निगेटिव इमेज अल्फाज के जरिए से उनकी शबीह को दागदार करना, हाँ दकियानूसी पुराने ख्याल के लोग, मौलवी साहब, मुल्ला जी, हाँ इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल करके उनकी शबीह को दागदार करने की, उनकी इमेज को दागदार करने की कोशिश की जाती है। वो जो मुनाफिकीन थे ना, उनकी भी कोशिश थी इनको सुफहा कह करके असल में उनकी इमेज को खराब करना मकसूद था। हमारे जमाने में दकियानों से किस्म के लोग हैं, ऑर्थोडॉक्स टाइप के लोग हैं, पुराने ख्यालात के लोग हैं, यानी कोई लड़की हिजाब पहनने लगे तो उसको एक उसकी शबीह को दागदार करना, और खुद को बड़ा लिबरल और आजाद ख्याल और कॉन्फिडेंस वाला, यानी बेपर्दगी और फहाशी और बेहयाई को एक फैशन का नाम दे देना, एक आला ख्याल लिबरल लोग, जितना कुफर की तरफ आदमी है कि आजाद ख्याल लोग हैं, मुस्बत सोच वाले लोग हैं, या टॉलरेंस, जिसको भी हमारे टॉलरेंस के नाम पर भी बहुत कुछ कुफर होता है, जिसको टॉलरेंस के नाम पर इजाजत दी जाती है। तो ये जो इस्तिलाहात की भी एक जंग चल रही है, टर्मिनोलॉजीज की भी एक जंग है, इस बहकावे में नहीं आएगी, जाल बिछाया हुआ है कि आप कहीं हक के रास्ते पे जाएंगे तो वहां आपको ऐसे अलकाब मिलेंगे जो सुनने में तकलीफ दाओगे, जैसे मुनाफिकीन ने साबा हुआ कि बेवकूफ लोग हैं ये लोग, हाँ ये बेवकूफ है, हम अकलमंद है, हम इस रास्ते पे चलने वाले। तो इस जमाने में भी जो अहले बातिल है उनका बहुत बड़ा हथियार है कि अपनी टर्मिनोलॉजीज के जरिए से अहले ईमान के इमेज को खराब करना और उनका जो एक मोटिवेशन है उसको खत्म करना हक के रास्ते पर चलने के लिए। तो ये जो प्रोजेक्टिंग का काम है ना, ये जो लेबलिंग का काम है, ये जो मार्केटिंग अपनी अपने लिए पॉजिटिव और अपने मुखालिफ लोगों के लिए निगेटिव जो मार्केटिंग करते हैं, ये हर जमाने में, उस जमाने में मुनाफिकीन का शेवा था, हमारे जमाने में भी होता है कि एक तरफ वो लोग हैं जो कुफर के रास्ते पर चल रहे हैं, वो खुद को बहुत आजाद ख्याल और लिबरल और वसी जहन रखने वाला उसको साबित करेंगे, और जो तौहीद की दावत देने वाले, जो कुफर से इनकार करने वाले, उनको दकियानों सी सोच और इनटॉलरेंस, और फिर हमारे तो सबसे मशहूर लफ्ज जो है वो दहशतगर्दी बन गया, कि यानी जो थोड़ा सा दिन पर चलने वाला है उस पर टेररिज्म का इल्जाम लगा देना, या उस पर जो है वो उसको जो है वो फिरका परस्ती का इल्जाम लगा देना, ये बताम है। तो ये हथियार जो है वो हर जमाने में अहले बातिल का हथियार रहा है, निगेटिव इमेज बनाना अहले हक की, ताकि लोग उनके रास्ते की तरफ ना जाए। यही काम मुनाफिकीन ने उस दौर में भी किया था कि सहाबा को बेवकूफ बना करके असल में उनकी इमेज को खराब करने की कोशिश कर रहे थे। तो अल्लाह तआला फरमाया कि सफा वो नहीं है, बेवकूफ वो नहीं है, बेवकूफ तुम हो, वो तो असल में अकलमंद है, उनको पता है कि हम दुनिया की थोड़ी सी कुर्बानी दे करके अगर अपनी आखिरत कामयाब कर लें तो ये बहुत बड़ी कामयाबी है। तुम दुनिया से थोड़े से फायदे के लिए अपनी आखिरत खराब कर रहे हो, तुम असल में बेवकूफ हो। तो अल्लाह तआला ने ये सहाबा की तरफ से जवाब दिया। आज का दर्स में थोड़ा सा मेरी तबीयत ठीक नहीं लग रही है, गले में मेरी तकलीफ है, तो आज का दर्स में यहीं पर खत्म करता हूँ। अल्लाह ताला आप सबको कुरान भी समझने की और समझने के बाद अपनी पूरी जिंदगी में उसको नाफिज करने की तौफीक नसीब फरमाए। वाखिरु दावाना अल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।